कैसे हो? आपका स्वागत है त्रिपाण स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं सोशल साइंस यानी सामाजिक विज्ञान, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। इस पर हम हर एक विषय पे जो है विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और हर एक पहलू पे प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। एग्रीकल्चर इन इंडिया अवर नेक्स्ट चैप्टर दिस इम्पोर्टेंट एग्रीकल्चर इन इंडिया द फर्स्ट वर्ड पॉइंट अराइव हियर टाइप्स ऑफ फार्मिंग इन इंडिया दिस इम्पोर्टेंट types of farming in India. You know that India has a diversified topography. You have already learned about it in the lesson of Geographics of India. The country has a Himalayan mountain ranges extending from Jammu and Kashmir in the west to be Arunachal Pradesh in the northeast. They have a hill ranges in the form of Eastern Ghat and Western Ghat. You know, India has one of the largest plain area of the world in the form of Indo-Ganga plain. Central part of India is dominated by the plateaus area. Apart from a variation in a landform, the country has a varieties of climatic condition and the soil types. This is important. The country has a varieties of climatic condition and soil types. And this physical variation along with the other factor like ability of irrigations and use of machinery, modern agriculture input like a high yield varieties means HYV. That is the most important on this time. Of the seed and insecticide and pesticides has a play there is respectively is a role in the evolution of the different farming practice in India. So of the major types of farming discussion and below here, one point is important here. There is a modern agriculture. There is a modern agriculture mean green revolution. The green revolution is buried above here. The high yielding variety of use of seeds, insecticide, pesticide and the new technology. There is a green revolution and the revolution and different farming practice in India. The first point here, subsistence and commercially farming. The majority of farmers in India, practice is a subsistence farming. And this means a farming from urban consumption. In other words, the entire production is largely consumed by the farmers and their family. And they do not have any surplus to be sold in the market. In this type of farming, land holdings are small and fragmented. Cultivation techniques are primitive and simply. In other words, there is a total absence of modern equipment like a tractor and a farm's input like a chemical fertilizer, insecticide and pesticides also. In this farming, farmers mostly are cultivate kales is along with the oil, seeds, pulses, vegetables and sugarcane. This farming is a commercially farming. It is most positive of substance of farming. There is the commercially, it's a commercially farming. In this case, the most of produce is sold in the market for earning money. The farmer mainly is growing for the crops here on a field or commercially farming because this is give us a market for the earning of money. The important in this system, farmer use input like irrigation, chemical fertilizer, insecticide, pesticides, and high yield variety of seed, etc. Some of the major commercially crop growings in a different part of India are cotton, jute, sugarcane, groundnut, etc. That's important. It's a major commercial crop like cotton, jute, sugarcane, groundnut. Rice farming in Haryana is mainly for a commercial purpose as the people of this area are predominantly wheat eaters. However, in the east and the northeastern state of India, rice cultivation would be largely of substance types. This is important also.
The next year, intensive and extensive farming. Intensive and extensive farming. The basic difference between the two types of farming in the amount of production per unit of land. In our comparisons with the temperate area of USA, Canada and farmer of USSR, India does not practice extensive cultivation. When we use a large patch of land for cultivation, then we are called extensive farming. Here total production may be high due to large area, but per unit and production is low. This is important. Total productions may be high due to the large area, but per unit of production is low. Intensive farming requiring high production per unit of land. The best example of intensive cultivation is Japan, where the abilities of land for the cultivation is very limited. And similar kind of situations can be observed in the state of Kerala in India. That is important, intensive and extensive farming. And the next year, plantation farming. Let's see plantation farming. Here on the screen, there are plantation farming. It is on a state where is a single cash crop is growing for a sale. And this type of agriculture involved the growing and processing of a single cash crop. The purely is meant for a sale. There are tea, coffee, rubber, banana and spicy are all examples of plantation of crops. Most of these crops were introduced in the India by the British in the 19th century. There is important plantation farming. There are British in the 19th century, mostly of growing on the field. The next farming here, mixed farming. Mixed farming is important. It is a situation in which the both arising crop and earrings or animals are carried on a stimulantly. Here farmers engaged in a mixed farming are the economical better off than other. All classifications are based on nature and purpose of farming. It may be overlap. For example, banana is a plantation types of farming. It can also be classified as a commercial farming. That is important. Banana is a plantation farming, but it is also be classified as a commercial farming. That is important. Let's understand here a different type of revolution. That is the most important here. Here on the screen, there are different type of revolution. So many exam is asking this type of question. The first of here, a green revolution. The green revolution, it stands for a major technological as a breakthrough is India is based on improved seed of high yield variety, equate and ensure supply of water for irrigation and increasing and appreciate application of the chemical fertilizer for increasing agriculture production. It's known as the green revolution. But next year, white revolution. White revolution mainly here, it stands for the remarkable increasing in a milk production and establishment of a national milk grid, the removing regional and seasonal imbalance. Among the technological input are crossbreeding of endogenous cow with a high milk yielding is a European breeds and pasteurization of milk for keeping it for a long duration. That's an important method here, pasteurization. There's a pasteurization of milk of keeping long durations. The collection of quality milk for a member in a rural area and refrigerated transport system which help us sending milk for of our metropolitan center both by road and rail. That is the most important year, a white revolution. And the next year, blue revolution. Blue revolution refer here to big rise of catching of freshwater marine fish. This is important, blue revolution here. That it is a refer to be a big rise of catch of fresh water and marine fish. And also here, indigo production, the blue revolution there, or indigo revolution also.
The yellow revolution is a refer to remarkable stay and the sure supply of varieties of product. And the next year, pink revolution. The pink revolution is referred to be a considerable rise in the production of quality of apples, particularly in the state of Himachal Pradesh and Jammu Kashmir. There is a pink revolution, the referred apple production. Yani means yellow revolution here, opportunities production. And blue revolution refers here, indigo and a fish revolution. And white revolution refers here, a milk production. And green revolution refers here, agriculture revolution. There is a most important revolution on your screen. आज जो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं भारत में कृषि, ये काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है जो आपके समक्ष प्रस्तुत हुआ है भारत में कृषि। देखिए ये टॉपिक कई मानने में हर जगह काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है, इसलिए आपको ध्यान से समझने की आवश्यकता है। जब तक आप ध्यान से नहीं समझेगा सोचिएगा नहीं, तब तक ये समझ जल्दी नहीं आएगा, ठीक है। अगर हम यहाँ बात करें पहले पॉइंट के अंतर्गत भारत में खेती के प्रकार, भारत में आखिर कितने प्रकार के खेती किए जाते हैं, तो इसी पे हम यहाँ पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और जानेंगे हर एक पहलू पे। मुझे नहीं लगता कोई भी जो है बात यहाँ पर छूता रहेगा, लेकिन आपको इसके लिए ध्यान से समझने की आवश्यकता है। आपको पता है कि भारत जो है संस्कृतियाँ विविधताओं का देश है, ये तो आप जनरली हर वीडियो में जानते ही हो कि भारत एक विविधताओं वाला देश है। यहाँ पर बहुत चीज़ें जो है विविधताओं का भरा माना जा सकता है। आपने पहले से भारत के जो है भू आकृति पाठ में इसके बारे में हमने बहुत विस्तार पूर्वक चर्चा किया, जो पिछले चैप्टर था भारत में भू आकृति, उसमें बहुत कुछ हमने जाना। अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए, क्योंकि कहते हैं हर चीज़ जो है सुचारू रूप से करने से ही आगे हम बढ़ सकते हैं। आप सोचिएगा कि बीच बीच से कहीं कहीं कुछ कुछ हम देख लेंगे तो हमारा सिलेबस क्लियर हो जाएगा, तो शायद आप गलत फहमी में हो। कहते हैं सिलेबस का मतलब होता है कि आपको सभी चैप्टरों को ध्यानपूर्वक समझने की आवश्यकता है, तब जाके आप अच्छे से अच्छे विद्यार्थी भी बन सकते हो और एग्ज़ाम में अच्छे अंक भी प्राप्त कर सकते हो। और कहीं कहीं से अधूरा वीडियो देखते हो तो ये समझ नहीं आता है, तभी तो अतिरपाण सेंटर एक बात रखता है, इंपॉर्टेंट रखता है कि आपको जो है पूरा सिलेबस एक साथ होता है, चाहे वो हिंदी में हो चाहे इंग्लिश में हो, चाहे दोनों एक साथ हो। तो इतना बड़ा कोर्स इसलिए होता है कि बच्चों को कोई भी चीज़ अछूता न रह जाए, ठीक है। पूरा चैप्टर एक साथ देख लें, अगर नहीं है तो उसको पाठों में देख लें। तो हर चीज़ का प्रावधान आपके लिए ही किया गया है। और आप सोचिएगा कि मैं कहीं से कहीं देख लूँगा तो शायद वो सारी बातों को अच्छे से आप अंडरस्टैंडिंग नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ज़रूरी है कि बच्चों हर एक वीडियो को अच्छे से समझो, फिर जाके आपको अच्छे से समझ में भी आएगा। कहते हैं हिमालय पर्वत श्रृंखला भारत के पश्चिम में जम्मू कश्मीर से उत्तर पूर्व में अरुणाचल प्रदेश तक फैला हुआ है। देखा जाए तो आपको पता है कि हिमालय पर्वत जो है पूरे क्षेत्र में जो है उत्तरी पूर्वी साइड में फैली हुई है और ये अरुणाचल प्रदेश तक है। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के रूप में पहाड़ी श्रृंखला भी है। अगर हम बात करें पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट, तो ये पहाड़ी श्रृंखलाओं के लिए जाना जाता है। क्या आप जानते हैं कि भारत सिंधु गंगा मैदान दुनिया के सबसे बड़ा मैदानी क्षेत्र में से एक है? अब देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर प्रश्न आता है। अगर कोई भी जो कम्पिटेटिव एग्जाम है इसमें से ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दुनिया का सबसे बड़ा मैदानी क्षेत्र कौन सा है, तो आपको पता होना चाहिए कि भारत का सिंधु गंगा मैदान दुनिया का सबसे बड़ा जो है मैदान क्षेत्र है। भारत के मध्य भाग में पठार क्षेत्र का प्रभुता है, यानी भारत के मध्य भाग में हम देखें तो पठार जो है अपना दबदबा बनाए रखा है। बात करें भू आकृति विविधताओं के अतिरिक्त जो है भारत में जलवायु और मृदा में भी काफ़ी विविधता देखने को मिलता है, और भारत में भौतिक विविधताओं के साथ साथ अन्य कई कारक जैसे सिंचाई की उपलब्धता, मशीनरी का उपयोग, आधुनिक कृषि निवेश तथा बीजों का उच्च उपज किस्में यानी HYV कीटनाशक आदि का विविध खेती पद्धति के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका रही है। देखिए भारत ने अगर ग्रीन रेवोल्यूशन को प्राप्त कर पाया है तो कहीं ना कहीं आधुनिक कृषि का ही श्रेय जा सकता है। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात रहती है बीज का। आज भारत में जो बीजों का उपयोग हो रहा है वो बीज जो है HYV हो रहा है, यानी बीजों का उच्चम उपज किस्में यूज़ किया जा रहा है। साथ में साथ जो है कीटनाशक, खरपतवार नाशक, बहुत से जो है केमिकलों का यूज़ किया जा रहा है, जिससे कि हम हरित क्रांति को छू पाए हैं। और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिसके कारण जो है भारत में जीवन संभव हो पाया है। पहले आपके समय देखिए, उस समय भुखमरी की हालत
हर समय बना रहता था, लेकिन शायद अब भारत में बहुत कुछ सुधार हुआ है। और ये सब हुआ है आज नए नए मशीनों का उपयोग करके, ठीक है, आधुनिक कृषि का निवेश करके और बीजों का उपयोग करके, कीटनाशक और न जाने कितने तरह के जो है उपकरणों का उपयोग करके हमने जो है ग्रीन रेवोल्यूशन को प्राप्त किया है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात रहता है। अब इसी के खेतों के कुल प्रकारों की चर्चा हम निम्न प्रकार से करेंगे कि खेतों के कुल प्रकार कितने हैं, तो इसके बारे में हम विस्तारपूर्वक आगे चर्चा करेंगे। तो आप बने रहे त्रिपाण स्टडी सेंटर के साथ। यदि पहले टाइप की हम बात करें तो ये है निर्वाह और वर्जनिक खेती। निर्वाह और वर्जनिक खेती, भारत के अधिकांश किसान निर्वाह खेती करते। निर्वाह का मतलब होता है अपने जीवन चलाने के लिए, और वर्जनिक खेती का अर्थ होता है जो हम व्यापार के लिए जो है कृषि लगाते हैं। तो आप समझ गए हो निर्वाह का मतलब जो हम अपने अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए यूज़ करते हैं, और वर्जनिक का अर्थ होता है जिससे हमें पैसा प्राप्त होता हो। तो ये बातें आपको समझ में आ गई होगी। इसका मतलब यह हुआ कि खुद के उपयोग के लिए खेती करना, और दूसरे शब्द में पूरे उत्पादन का बड़ा हिस्सा किसानों और उनके परिवार द्वारा उपभोग कर लिया जाता है, यानी बहुत ही कम मात्रा में जो है ये लोग कुछ सामान को बाहर बेचते हैं, इसलिए ये निर्वाह कृषि कहलाता है। बाजार में बेचने का जो है अधिशेष नहीं होता है। निर्वाह कृषि में जो है बाजार में बेचने के लिए कुछ भी अधिशेष नहीं रहता है, और इस प्रकार खेती में जमीन के जोत छोटे और खंडित होते हैं। आपको पता कि भारत में जो है बंटवारे की बहुत बड़ी जो है प्रचलन हमारे समाजों में बनी रहती है। अगर दो भाई हैं तो अगर एक खेत है उसको दो टुकड़े कर दी जाती है, उसके आगे ऐसे ऐसे कितने टुकड़े किया जाता है। तो ऐसे खेतों में जो है वर्जनिक खेती करना संभव नहीं रहता है। ऐसे खेतों में सिर्फ हम निर्वाह योग्य यानी अपनी आवश्यकताओं के लिए ही कृषि कर सकते हैं, क्योंकि ज़मीन छोटी होती है, खंडित होती है, तो इसमें अधिक मात्रा में कोई भी चीज़ का उत्पादन करना और यातायात के लिए ले जाना बड़ा ही दुष्कर्म कार्य होता है। खेती तकनीकी अधीम और सरल किस्म के हैं। दूसरे शब्दों में आधुनिक उपकरण जैसे ट्रैक्टर एवं खेती निवेश रासायनिक उर्वरक का पूर्णतः अभाव, इस प्रकार की खेती में किसान ज़्यादातर अनाज के साथ तिलहन दाल और सब्जियाँ ही उगाते हैं, क्योंकि खेती बहुत छोटा होता है और ये अपनी आवश्यकताओं की चीज़ ही इसमें उगाने की कोशिश करते हैं। व्यापार के लिए इसमें किसी भी प्रकार का कृषि नहीं रहती है। तो ये निर्वाह योग्य कृषि होती है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब वर्जनिक कृषि के बारे में देखते हैं। चलिए उसके पश्चात आता है वर्जनिक खेती। देखिए वर्जनिक खेती का मतलब ही होता है जो हम पैसों के लिए खेती करते हैं, इसमें हमें सामानों को जो है बाहर बेचते हैं, वो निर्वाह के लिए था और ये हम बाहर बेचने के लिए करते हैं। इस मामले में उत्पादन का अधिकतम भाग जो है धन प्राप्ति के लिए बाजार में बेचा जाता है, यानी जितना हम इसको खेती करेंगे उतना ही हमें धन प्राप्त होगा। और इस प्रणाली में किसान को सिंचाई, रासायनिक उर्वरक, कीटनाशक और बीज की उच्च उपज वाली किस्मों का उपयोग करते हैं। जनरल सी बात है, अगर आप बाहर खेती खेत के फसलों को बेचना चाहते हो तो आपको जो है उसको उच्चतम उत्पादन भी करना पड़ेगा, और उच्चतम उत्पादन करने के लिए सिंचाई होना चाहिए, रासायनिक उर्वरकता होनी चाहिए, कीटनाशक बीज की उच्चम किस्म होनी चाहिए, तभी जाके जो है खेती अच्छी से अच्छी होगी और इससे हमें धन भी अच्छे से अच्छे प्राप्त होगा। भारत के विभिन्न भागों में उगाई जाने वाले फसलों में कपास का सबसे महत्वपूर्ण स्थान होता है, और कपास जो ऐसे फसल हैं जो काफ़ी कमर्शियली तौर पर काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है अपना स्थान, इवन कि गन्ना, मूँगफली आदि भी अपना महत्व बनाए हुए हैं। कहते हैं हरियाणा में चावल की खेती मुख्य रूप से व्यवसाय उद्देश्य के लिए ही किया जाता है। हरियाणा में अगर चावल की खेती की जाती है तो सिर्फ व्यवसाय करने के लिए की जाती है, उपभोग करने के लिए यूज़ नहीं की जाती है, क्योंकि इस क्षेत्र के लोगों का मुख्य भोजन गेहूं है, फिर भी वो चावल करते हैं। चावल वो बेचने के लिए करते हैं क्योंकि उनका मुख्य भोजन जो है गेहूँ ही है। यद्यपि भारत के पूर्वी और उत्तर पूर्वी राज्यों में चावल की खेती निर्वाह प्रकार की है जो बड़े पैमानों पर की जाती है, यानी पूर्वी राज्यों में चावल की खेती जो है निर्वाह के लिए किया जाता है जो बहुत ही बड़े पैमानों पर की जाती है, और यह पूरे भारत का जो है पोषण भी करती है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर बात आता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष गहन और विस्तृत खेती। गहन का मतलब होता है जिसमें एक या एक से अधिक कृषि की जाती है, यानी बहुत से फसलें लगाई जाती है। खेती की इन दो प्रकार के जो है बीज बुनियादी अंतर जो है उत्पादन की राशि के प्रति इकाई भूमि पे है, यानी गहन और विस्तृत खेती जो होती है बुनियादी तौर पर देखा जाए तो इस पर जो है इनके क्या अंतर होती है उत्पादन करने की। संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और पूर्वी सोवियत संघ के समशोषण क्षेत्रों के साथ तुलना में भारत विस्तृत खेती अभ्यास नहीं करता है। यानी देखा जाए अगर हम संयुक्त राज्य अमेरिका की बात करें, कनाडा और
पूर्व सोवियत संघ की, तो आपको पता है ये सारे के सारे जो हैं विकसित राष्ट्र हैं। और यहाँ पर देखा जाए तो उच्चतम तौर पर जो है कृषि की जाती है, लेकिन भारत में विस्तृत खेती अभ्यास नहीं करते हैं। अब देखिए अमेरिका और अमेरिका की बात करें, अगर संयुक्त राज्य की बात करें, कनाडा की बात करें, पूर्वी सोवियत संघ की बात करें, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, मॉडलाइज दुनिया है और यहाँ पर कृषि करने की उच्चतम पद्धति है। लेकिन देखा जाए तो भारत अभी भी इन चीज़ों में काफ़ी पिछड़ रखी है। जब हम खेती के लिए देश के बड़े क्षेत्र का उपयोग करें तो हम इसे विस्तृत खेती कहती हैं, क्योंकि ये विस्तृत खेती कहलाता है। यह बड़ा क्षेत्र होने के कारण कुल उत्पादन ज़्यादा हो सकता है, परंतु प्रति इकाई भूमि उत्पादन कम ही होता है। व्यापक खेती भारत में पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में देखी जा सकती है। यानी भारत में देखा जाए अधिक पैमानों पर खेती अगर होती है तो वो पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ही होती है। बाकी क्षेत्र में बहुत ही कम होती है, और होती भी है तो उन्हीं राज्यों में ही खपत भी हो जाती है। गहन खेती में प्रति इकाई भूमि के उत्पादन ज़्यादा अंकित किया जाता है। जापान में गहन खेती का सबसे अच्छा उदाहरण है, जहाँ खेती के लिए भूमि की उपलब्धता बहुत सीमित है, और इस प्रकार स्थिति भारत के केरल राज्य में देखी जा सकती है। यानी गहन कृषि करना के जो प्रावधान है वो केरल राज्य में है, क्योंकि केरल राज्य में देखा जाए तो यहाँ खेती की भूमि की उपलब्धता बहुत ही सीमित मात्रा में है, क्योंकि आपको पता है केरल बहुत ही छोटा एरिया है, समुद्र किनारे हैं, तो यहाँ पर बहुत ही कम कृषि देखने को मिलता है और यहाँ पर गहन खेती का ही प्रावधान है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है वृक्षरोपण खेती। देखिए वृक्षरोपण भी एक तरह का खेती होता है, क्योंकि इससे हमें बहुत कुछ प्राप्त होता है। आपको पता है कि हमारे देश में बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें वृक्ष से ही प्राप्त होती है। कहते हैं बगान खेती एक कृत्रिम और स्थापित प्रकार है, यानी बगान खेती जो होती है एक तरह कृत्रिम है, ये मानव निर्मित है, क्योंकि ये इसमें प्रकृति का कोई स्थान नहीं है, ये कृत्रिम है और स्थापित प्रकार की है। और ये एक बगान है जहाँ एक ही नगद फसल की बिक्री के लिए उगाया जाता है। इस प्रकार कृषि में एक ही प्रकार के नगद फसल का उगाना एवं प्रसंस्करण जनित होती है, इसे बेचने के लिए किया जाता है। वृक्षरोपण खेती जो होती है मैक्सिमम देखा जाए तो बेचने के लिए ही किया जाता है। जैसे आपको पता ही है चाय, कॉफ़ी, रबर, केला और मसाले, ये सारे के सारे वृक्षरोपण फसलों के उदाहरण हैं जो सिर्फ बेचने के लिए उपयोग किया जाता है। और इन फसलों में अधिकांश भारत में 19वीं सदी में अंग्रेजों द्वारा शुरू किए गए थे। आपको पता है चाय, कॉफ़ी, ये सब जो है अंग्रेजों के समय ही शुरू किया गया था। इवन कि भारत में अगर अंग्रेज आकर्षित हुए थे तो वो हुए थे मसालों के अंतर्गत। तो आप समझ सकते हो कि सब अंग्रेज का ही देन है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है मिश्रित खेती। जैसे नाम से ही आपको इसकी बात समझ में आ गई होगी कि यह मिश्र फसल होगा, यानी एक से अधिक फसल एक ही जगहों पर लगाई जाती होगी। यह एक स्थिति है जिसमें फसलों के उगाना और पशुपालन दोनों एक साथ किया जाता है। अब देखिए इसका क्या फ़ायदा होगा, अगर आप फसल लगा रहे हो, फसल से जो भी चीज़ प्राप्त होती है, जो हम फल इकट्ठा कर लेते हैं, बाकी जो मिलती है वो पशुओं को दे देते हैं, और पशुओं के जो गोबर होते हैं खेतों को मिल जाती है, तो इससे दोनों को ही काफ़ी फायदा होता है और काफ़ी बेहतर जो है इसमें आर्थिक सुधार किया जा सकता है। यह मिश्रित खेती में लगे किसान आर्थिक रूप से दूसरे की तुलना में काफ़ी बेहतर होते हैं। सभी वर्ण खेती की प्रकृति और उसके उद्देश्य पर आधारित होता है और कभी कभी अंश छर्लिगिल हो सकता है। उदाहरण के लिए केले की खेती एक बगान प्रकार की है, यानी केले की खेती देखा जाए तो एक बगान प्रकार की है और एक व्यवसायिक खेती के रूप में भी वर्णित किया जा सकता है, यानी इसको व्यापार के लिए भी उपयोग किया जाता है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब देखिए आगे और भी महत्वपूर्ण है, हमने जानना है कि भारत में कितने प्रकार के रेवोल्यूशन को हम प्राप्त कर पाए हैं, यानी कितने तरह की क्रांतियाँ जो है हुई है कृषि के अंतर्गत और जीवन सुधार के अंतर्गत। चलिए देखते हैं कौन कौन सी क्रांति है जो हमने हमारे खेतिहर किसानों के लिए काफ़ी लाभदायक सिद्ध हुए हैं। तो देखते हैं पहला क्रांति कौन सी है। देखिए यहाँ पर जो पहला क्रांति आया है वो है हरित क्रांति। इसे नाम से ही आपको समझ में आ गया होगा कि ये फसलों के उत्पादन के अंतर्गत है। हरित क्रांति का अगर वास्तविक अर्थ जानना चाहिएगा तो यही है कि फसलों के उत्पादन में जो है वृद्धि करने के लिए हम जो नए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, नए बीजों का उपयोग करते हैं, आधुनिक मशीनों का उपयोग करते हैं, पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल करके जो
फसलों के उत्पादन में वृद्धि करते हैं उसे हम हरित क्रांति कहते हैं। ये तो हमारे अपने लैंग्वेज में हुआ, लेकिन देखा जाए तो भारत में ये कृषि वृद्धि के लिए एक प्रमुख तकनीक सफलता पर आधारित है। अधिकांश उपज देने वाले किस्मों में काफ़ी सुधारे के बीज किया गया, बीजों में सुधार की गई है और सिंचाई के लिए पानी की पर्याप्त और आश्वासन आपूर्ति भी हुई है। पहले सिंचाई न होने के कारण जो है कृषि खराब होती थी, लेकिन आज हमें ऊपर आसमान में देखने की आवश्यकता नहीं पड़ती है क्योंकि हमारे पास ऐसे बहुत से साधन हैं जिससे हम खेतों का सिंचाई बहुत ही सरलतापूर्वक हम कर सकते हैं। पहले के समय में किसानों को जो है सिंचाई की जो है साधन उपलब्ध नहीं होते थे और वो जो है सदैव आकाश में जो है टकटकी लगा के देखते रहते थे, लेकिन आज समय बदल गया है इसलिए हरित क्रांति भी आ गया है। कृषि उत्पादन वृद्धि के लिए बढ़ते एवं उपयुक्त रासायनिक उर्वरक का भी प्रभाव है। अगर आप आज के समय में देखा जाए तो कृषि में सबसे अधिक जो है रासायनिक उर्वरकों का उपयोग हो रहा है। कहते हैं ये उपयोग हमारे लिए विनाशकारी है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन हरित क्रांति को हमने प्राप्त भी किया है तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है श्वेत क्रांति। देखिए श्वेत क्रांति यानी ये दूध के उत्पादन की असाधारण वृद्धि से है। कहते हैं भारत में दूध की जो उत्पादन है कई मानों में जो है बहुत अधिक बढ़ गई है और ये सब श्वेत क्रांति के कारण ही संभव हुआ है। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय दूध ग्रिड का जो है गठन और क्षेत्रीय एवं मौसमी असंतुलन का निराकरण सहनीति है। तकनीकी आदानों में है स्वदेशी गायों के यूरोपीय नस्ल के ज़्यादा दूध देने वाले के साथ प्रजनन करवाना, यानी हाइब्रिड जो है गायों का जो है बनाना, ये काफ़ी महत्वपूर्ण था। स्वदेशी गायों को यूरोपीय नस्ल के ज़्यादा दूध देने वाले गाय के साथ प्रजनन करा के हमने एक नया जो है गाय प्राप्त किया और इससे जो है दूध की उत्पादन काफ़ी भारत में बढ़ गया। लंबी अवधि तक रखने के लिए दूध की जो है हम पाश्चराइजेशन करते हैं, जिसको हम पाश्चरीकरण कहते हैं, यानी ये पाश्चराइजेशन होता है। पाश्चराइजेशन मतलब ये होता है दोस्तों, जैसे कि आपके घरों में दूध आता है बेरका का हो, ठीक है, चाहे कोई भी हो, अमूल हो, कोई भी दूध हो, सब के सब दूध जो होते हैं पाश्चरीकरण कर रखा होता है, यानी इसको हम पाश्चराइजेशन कर रखे होते हैं, उसमें से फैट निकाल रखे होते हैं, उसमें कई तरह के क्रीम निकाल रखे होते हैं और कीटाणुओं को भी हम उसमें नष्ट कर रखे होते हैं। तभी आप देखते होंगे कि लोग जो हैं दूध खरीदते हैं और मुंह में डाल के पी जाते हैं, क्योंकि ऑलरेडी ये पाश्चराइज दूध होता है तो ये हमें खराबी नहीं करता है। तो इससे क्या होता है, ख़राब भी जल्दी नहीं होता है। तो ये हमारे पास तकनीक आया है जिसके कारण हम दूध को लंबे समय तक रख सकते हैं। उसके बजाय ग्रामीण क्षेत्रों के सदस्यों में गुणवत्ता जो है दूध का संग्रह में, अब देखिए पहले ग्राम क्षेत्र में ये होता था कि दूध बहुत जल्दी खराब हो जाता था, लेकिन आज नए नए टेक्नोलॉजी नए नए साधनों के कारण गांव के दूध जो है शहरों में बहुत ही आसानी से पहुंच जाता है। ठीक है, ये तो रेल भी है, जहाज़ भी, बहुत तरह के साधन है जिसके कारण जो है गाँव का दूध जो है शहरों में बहुत ही आसानी से और सरलतापूर्वक पहुँच जाता है, जिससे ये खराब नहीं हो पाता है। उसके बाद है प्रतिष्ठित परिवहन प्रणाली से दूध को सड़क और रेल मार्गों द्वारा दूर महानगरीय केंद्र तक भेजने में मदद मिलती। तो बात वही आ गई कि दूध को जो है सड़क और रेल मार्ग द्वारा जो है महानगरों में विभिन्न विभिन्न भागों में पहुंचाने का प्रावधान किया गया है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है नील क्रांति। देखिए नील क्रांति यह ताजे पानी और समुद्री जल से मछली पकड़ने बड़ी वृद्धि करने के लिए संदर्भित करता है। यानी नील क्रांति अगर मुख्य तौर पर देखें तो मछलियों के लिए है, लेकिन साथ में ये जो है नील की खेती के लिए भी उपयोग किया जा सकता है। अगर आप नील की खेती उत्पादन वृद्धि को भी लिख देते हो तो एग्जामिनर गलत नहीं कहेगा, क्योंकि नील की क्रांति नील की खेती के लिए भी हुई थी और जो मछली उत्पादन में वृद्धि करने के लिए भी हुई थी, यानी नील क्रांति जो है दोनों के लिए पर्याप्त है। उसके पश्चात है पीला क्रांति। पीला क्रांति जो है निरंतर और आश्वासन कुक्कुट उत्पादों के आपूर्ति में संदर्भ में है, यानी ये मुर्गी उत्पादन में काफ़ी पोल्ट्री फॉर्म के जो है इसके लिए पीली क्रांति का जो है अनुसरण किया जाता है और पीली क्रांति के अंतर्गत जो है मुर्गियों की पालन में हमने जो है चार गुनी जो है काफ़ी आगे बढ़ गए हैं। उसके बाद है गुलाबी क्रांति। इस नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा गुलाबी क्रांति। यह हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर राज्यों में विशेष रूप से सेब की उत्पादन वृद्धि करने के लिए संदर्भित हुई है। यानी गुलाबी क्रांति जो है सेब के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण है, वहीं पीली क्रांति जो है कुक्कुट यानी पोल्ट्री फॉर्म मुर्गियों के उत्पादनों के वृद्धि के लिए पीली क्रांति का यूज़ किया जाता है
और नीली क्रांति जो है नील की खेती के लिए भी उपयोग किया जाता है और प्लस मछली के उत्पादन के लिए भी वृद्धि के लिए किया जाता है। वहीं अगर श्वेत क्रांति की बात करें तो वो दूध उत्पादन के लिए किया जाता है, और ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करें, हरित क्रांति की बात करें, तो वो कृषि के उत्पादन में वृद्धि के लिए समझाता है। द नेक्स्ट टॉपिक इज मोस्ट इंपॉर्टेंट हियर, साइलेंट फीचर ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर। साइलेंट फीचर ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर हियर, सब्सिस्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर। फर्स्ट ऑफ ऑल पॉइंट अराइव हियर, सब्सिस्टेंस एग्रीकल्चर। एज अ मेंशन अर्लियर, मोस्ट पार्ट ऑफ इंडिया हैव सब्सिस्टेंस एग्रीकल्चर। दिस टाइप ऑफ एग्रीकल्चर हैज बीन प्रैक्टिसाइज्ड इन द इंडियन फॉर अ सर्वल हंड्रेड ऑफ ईयर एंड स्टिल प्रिवेलेंस इन द लार्ज पार्ट ऑफ इंडिया इन स्पिरिट ऑफ द लार्ज स्केल चेंज इन एग्रीकल्चर प्रैक्टिस आफ्टर इंडिपेंडेंस। देयर इज इम्पोर्टेंट सब्सटेंस एग्रीकल्चर हियर। एंड द नेक्स्ट हियर, प्रेशर ऑफ पॉपुलेशन ऑन एग्रीकल्चर। डिप्ट ऑफ देयर इंक्रीजिंग ऑफ अर्बनाइजेशन एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन, अबाउट 70% ऑफ पॉपुलेशन इज स्टिल डायरेक्टली इनडायरेक्टली डिपेंड ऑन एग्रीकल्चर। देयर इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रेशर ऑफ पॉपुलेशन ऑन एग्रीकल्चर। देयर आर 70% पीपल, द अर्बनाइजेशन एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन डायरेक्टली इनडायरेक्टली डिपेंड ऑन द एग्रीकल्चर। देयर इज अ इंपॉर्टेंट। एंड द नेक्स्ट ईयर, मेकानिज्म ऑफ फार्मिंग। मेकानिज्म ऑफ फार्मिंग हियर, अ ग्रीन रेवोल्यूशन टुक प्लेस इन इंडिया इन द लेट 60s एंड अर्लियर 70s। देयर टेक प्लेस इन इंडिया इज लेटर 60s एंड 70s। After more than 40 years of green revolution and revolution in agriculture machineries and equipment, complete mechanism is the still a distant dream. There is the most important mechanism of farming. And the next year depends upon a monsoon. There is the most important factor here, depend upon their monsoon. Since the independence, there has been a rapidly expansion of irrigation of infrastructure. See, in the independence, there has been a rapidly expansion of irrigation infrastructure. If there is a large-scale expansion, only about 1/3 of total cropped area is irrigated today. There is 1/3 of total crop area irrigated today. As a consequence, 2/3 of crops area is still depend upon monsoon. 1/3 of crops area is still depend upon the monsoon. As you know, monsoon in India is a uncontained and unreliable. This has become even more unreliable due to change in a climate. The next one, variety of crops. The varieties of crops, there is the most important. Can you guess why the India has a variety of crops? There is the most important question. Can you guess that India has a variety of crops? Why India has a variety of crops? As I mentioned in the beginning of lesson, India has a diversity of topography and climate on soil. Since India has a both tropical and temperate climate, India has both tropical and temperate climate. Crops of both the climate and found in India. The crops of both climate and found in India. There are very few countries in the world that have a variety of comparable to be that of India. You will realize that when we would be discuss the different types of crop in detail. Look at the table number 1 to be get an idea. That's important table, the next section here. And the next here, predominance of food crop. Predominance of fruit crop. Since the Indian agriculture has to be feed a large population, production of food crops in the first priority of farmer almost everywhere in the country. The predominance of food crops is important. Since the Indian agriculture has to feed a large population, production and food crop in the first
superiority of farmers almost everywhere in the country. However, in a recent year, there has been a decline in the share of land used for food crops due to the various other commercially most advantage use of this land. And the next point here, seasonal pattern. Seasonal patterns is the most important. India has a 3-stacked agricultural cropping season. You might have heard it about Kharif, Ravi and Jiyad. Seasonal pattern, Kharif, Ravi and Jiyad. In India, there is a specific crops grow in the 3 season. There's a Kharif, Ravi and Jiyad. There is a specific crops growing in this season. For example, rice is a Kharif crop, whereas a wheat is a Ravi crops. This is the most important here. आगे जो हमारे समक्ष आया है बहुत ही महत्वपूर्ण है टॉपिक, भारतीय कृषि की विशेषता। देखिए भारतीय कृषि की विशेषता अगर आप नहीं जानिएगा तो सब कुछ जो है कृषि के बारे में जान के भी आप अधूरे रह जाइएगा, क्योंकि भारतीय कृषि की विशेषता मुख्य तौर पर देखा जाए तो कुछ पॉइंट जो यहाँ पर दर्शाया गया है इसके अंतर्गत आता है। कहते हैं पहली पॉइंट तो यही दर्शाता है कि निर्वाह कृषि जैसे कि पहले उल्लेख किया गया है कि भारत के अधिकांश भागों में निर्वाह कृषि की जाती है। भारत के अधिकांश भागों में निर्वाह कृषि के लिए जाना जाता है और भारत में इस प्रकार कृषि कई सौ वर्ष की जा रही है। यानी देखा जाए तो भारत में इस प्रकार कृषि कई सौ वर्षों से की जा रही है और यह भारत के बड़े भूभाग पर आज भी किया जाने का प्रावधान किया है। यानी आज भी भारत में जो है बहुत बड़े भूभाग पर आज भी कृषि किया जाता है। यद्यपि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कृषि में बड़े पैमाने में बदलाव आया है। अगर हम स्वतंत्रता के बाद कृषि की देखें तो कृषि का कायाकल्प ही हो चुका है। कृषि में काफ़ी चीज़ जो है बदल गया है। कृषि करने का ढंग, कृषि के उत्पादन करने का रूल रेगुलेशन, कहते सभी चीज़ जो है बदल के रह गया है। कृषि पर जनसंख्या का दबाव, अब देखिए कृषि पर सबसे अधिक दबाव पड़ा है तो वो है जनसंख्या का। शहरीकरण और औद्योगिकरण में वृद्धि के बावजूद जनसंख्या का लगभग 70% अभी भी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि पर ही निर्भर है। यानी कृषि पर जनसंख्या का बदलाव शहरी और औद्योगिकरण की बात करें तो कहते हैं हो जाने के बाद भी जो है 70% लोग जो हैं प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष जो है कृषि पर ही आज भी निर्भर है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है खेती का मशीनीकरण। यानी खेती का जो है मशीनीकरण करना ये कई मायने में महत्वपूर्ण तो था और ज़रूरी भी था। भारत में हरित क्रांति 8 के दशक के अंत और 17 के दशक के शुरू की जगह ले ली। तो आपको पता है कि हरित क्रांति भारत के लिए कितनी महत्वपूर्ण थी, क्योंकि उससे पहले भारत में इतनी महामारी, इतनी भूखमरी थी जिसकी कल्पना करना संभव नहीं था। लेकिन खेती की मशीनीकरण कर देने के कारण भारत ने हरित क्रांति को प्राप्त किया। कहते हरित क्रांति कृषि मशीनरी और उपकरणों के क्षेत्र में क्रांति के 40 से भी अधिक वर्षों के बाद पुण्य मशीनीकरण अभी भी दूर का सपना है। यानी देखा जाए इतने वर्ष हो चुके लेकिन फिर भी हम कृषि में वो स्थान प्राप्त अभी नहीं कर पाए हैं जो हमें कर लेना चाहिए। इवन कि अगर दूसरे देशों के साथ तुलना करें तो अभी भी हम जो है पिछड़े हुए ही नज़र आते हैं, क्योंकि हम अपने आप को कृषि से बहुत दूर करते चले जा रहे हैं। कृषि आज के समय में किसी क्षेत्र में होते हैं, किसी क्षेत्र में ही हो रहे हैं, जबकि विकसित राज्यों में कृषि जो है बहुत ही महत्वपूर्ण बन गए हैं। क्योंकि आपको पता है कृषि ऐसा पदार्थ है जो कि किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में महत्वपूर्ण स्थान निभा सकता है। लेकिन फिर भी भारत के लोग नहीं समझ पाए हैं, भारत सरकार इस बात को नहीं समझ पाई है, क्योंकि जो कृषि में वृद्धि होनी चाहिए वो शायद अब तक देखने को नहीं मिला है। क्योंकि जब हम भारत से दूसरे देशों में जो है सामानों को भेजेंगे, कृषि के उत्पादों को भेजेंगे, उस दिन जो है हम अल्टीमेट जो होगा हम कृषि पे काफ़ी विकास कर लिए होंगे। लेकिन ऐसा कब आएगा ये देखने वाली समय है, सोचने वाली समय है। उसके पश्चात है मानसून पर निर्भरता। भारत में देखा जाए तो आज़ादी के बाद से यहाँ से चाय के बुनियादी ढांचे का तेज़ी से विस्तार किया आवश्यक गया है। यानी आज़ादी के बाद कृषि में बहुत बदलाव किए गए हैं, सिंचाई में भी बहुत बदलाव किए गए हैं और बड़े पैमाने पर विस्तार के बावजूद
आज कृषि फसल क्षेत्र का केवल एक तिहाई भाग ही संचलित है, यानी एक तिहाई भाग में ही जो सिंचाई के द्वारा कृषि की जाती है। परिणाम स्वरूप फसल क्षेत्र के दो तिहाई भाग अभी भी मानसून पर ही निर्भर हैं। यानी देखा जाए तो अभी भी दो तिहाई भाग जो है मानसून पर भी आज भी निर्भर है। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत मानसून अनिश्चित अविश्वसनीय है, क्योंकि भारत में मानसून का कोई जो है समय काल नहीं होता है, वो कभी भी आ जाती है, जिसके कारण जो है फसल का जो है सुचारू रूप से करना मानसून पर निर्भर नहीं होता है। और ये जलवायु परिवर्तन के कारण और भी अविश्वसनीय हो गया है, क्योंकि आज के समय में जलवायु में जो परिवर्तन देखने को मिला है, आज बरसात ने भी अपनी पैटर्न को चेंज किया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है और दुर्भाग्यपूर्ण भी बात है कि मौसम में इतनी बदलाव होना जनजीवन के लिए आने वाला समय में बहुत ही कष्टदायक परिस्थिति उत्पन्न कर सकता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है फसलों के विभिन्न प्रकार। देखिए, फसलों के विभिन्न प्रकार, क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि भारत में फसलों के विभिन्न प्रकार क्यों हैं? ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि भारत में इतने प्रकार की फसल क्यों। जैसा कि पाठ की शुरुआत में आपने पढ़ा भी होगा कि भारत में जलवायु असल कृति और मिट्टी विविधता है। भारत में कहते हैं बहुत प्रकार की मिट्टी यहाँ पाई जाती है, तो जैसे जैसे मिट्टी होगी वैसे वैसे फसल का उत्पादन का भी प्रावधान बनेगा, क्योंकि भारत में दोनों उष्णकटिबंधीय और शीतोष्ण जलवायु के क्षेत्र हैं। यानी देखा जाए तो भारत में दो तरह के जो है जलवायु है, एक तो उष्णकटिबंधीय है और एक शीतोष्ण जलवायु का क्षेत्र है। यहाँ दोनों जलवायु की फसलें उगाई जा सकती है, बहुत आसानी से उगाई जाती है। दुनिया में बहुत कम देशों में ऐसी विविधता पाई जाती होगी जैसा कि विविधता भारत में मिलती है। तभी तो मैं हमेशा कहता हूँ कि भारत विभिन्नताओं भरा देश है और हर क्षेत्र में विभिन्नता देखी जाती है। कहते हैं यहाँ पर धर्म के रिगार्डिंग देखिए तो हर तरह के यहाँ पर धर्म के लोग रहते हैं। फसल के रिगार्डिंग देखिए तो हर तरह के यहाँ पर फसल उगाई जाती है। कल्चर की बात करें तो कल्चर भी डिफरेंट टाइप को यहाँ पर मिलेगा आपको। तो भारत जो है विभिन्नताओं भरा देश है और इसका अनुभव आप तब होगा जब विस्तार से फसलों के विभिन्न प्रकार की चर्चा करेंगे, जो कि आने वाला टॉपिक जो होगा वो काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, जिसमें हम विभिन्न विभिन्न प्रकार के फसलों को विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और हर एक पहलू पर विस्तार पूर्वक समझने की कोशिश करेंगे। और इसके लिए आपको त्रिपान स्टडी सेंटर के हर वीडियो को देखना महत्वपूर्ण रहेगा। उसके पश्चात हमारे समक्ष है खाद्य फसलों की प्रधानता। खाद्य फसलों की प्रधानता काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ रखती है, क्योंकि भारतीय कृषि के माध्यम से देश की बड़ी जनसंख्या को भोजन प्रदान करना होता है। क्योंकि आपको पता है कि भारत जो है जनसंख्या में नंबर वन हो गया है और इतनी बड़ी जनसंख्या को भोजन प्रदान करना और अभी 2.6% भूमि पर बहुत ही दुष्कर्म कार्य है। भारत जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है वैसे वैसे खेतों की उत्पादन नहीं बढ़ रही है, एरिया हमारा नहीं बढ़ रहा है, हमारा एरिया तो 2.6 ही रहेगा, लेकिन जनसंख्या जो है अपनी कदम ताल कर रखी है। यानी अब चाइना को भी पीछे छोड़ के हम नंबर वन बन गए हैं। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि इतनी बड़ी जनसंख्या, लोगों में बहुत ही कम जागरूकता फैली हुई है। जब तक लोगों में जागरूकता नहीं फैलेगी जनसंख्या कंट्रोल नहीं होगा, और इससे भारतीय कृषि के माध्यम देश की बड़ी जनसंख्या का भोजन प्रदान करना आने वाला समय में बहुत दुष्कर्म कार्य हो सकता है। लगभग सर्वत्र भारत में किसानों की प्राथमिकता खाद्यान्न उगाने की ही है। हालांकि हाल के वर्षों में खाद्यान्न उगाने जाने वाले भूमि के हिस्सों में कमी बहुत ही आई है, क्योंकि देखा जाए कुछ वर्षों में जहाँ पर कृषि की जा रही थी वहाँ पर बड़े बड़े भवन बना दिए गए हैं या बड़े बड़े जो है मॉल बना दिए गए हैं। तो आप समझ सकते हो अगर इसी तरह से हम खाद्यान्न जगहों को जो भूमि का जो है दुरुपयोग करने लग जाएं, तो एक समय ऐसा आएगा कि हमारे पास कृषि करने योग्य कोई भी भूमि शेष नहीं रह जाएगा। तो ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है और इस पर जो है लगाम लगाने की आवश्यकता है, क्योंकि अन्य वर्जित खेती का ज़्यादा लाभ उन भूमि से ही प्राप्त हो रहा है जो कि आज ठेकेदारों के भेंट चढ़ रही है। तो ये बात बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है, सरकार को इस पर कदम उठाने की आवश्यकता है, क्योंकि इस पर आम बंदा कदम नहीं उठा सकता है। ये पूरी तरह से जो है सरकार पर निर्भर है कि वो छोटे मोटे जो खेतों की जो रजिस्ट्री होती है उसको बिल्कुल ही बंद कर दे या ठेकेदारों पर लगाम लगाए, नहीं तो आने वाला समय में भूमि की जो जोत होगी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और भारत में जो है भुखमरी की अवस्था जो पुराने समय में थी दोबारा से लौट आएगी। फिर आप नहीं कहिएगा
कि ये बात हमने कहा नहीं। उसके पश्चात है मौसमी पैटर्न। भारत की सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात है मौसमी पैटर्न। भारत के तीन अलग अलग जो है कृषि फसल मौसम है, जिसको आपको पता भी होगा और कई बार एग्जाम में भी पूछा जाता है प्रश्न। खरीफ की फसलें पूछी जा सकती है, रबी की फसलें पूछी जा सकती है, जायद के बारे में आपने सुना होगा। तो ये भारत में तीन तरह के फसलें जो है बोई जाती है, या तो खरीफ की फसल बोई जाती है, या रबी की, या जायद की। भारत में विशेष तीन फसलों में उगाए जाने फसलों के उदाहरण के रूप में हम अगर चावल देखें तो चावल जो है खरीफ फसल के अंतर्गत आता है। चावल जो होता है खरीफ की फसल के अंतर्गत आता है, वहीं गेहूं का जो है रबी की फसल के अंतर्गत आता है। और जायद की फसल देखें तो आपको पता है कि दो तीन महीने में ही होती है, जैसे ककड़ी हो गई, जैसे तरबूज हो गया, खरबूज हो गया, ये जो है जायद के फसलों के अंतर्गत आता है। और खरीफ फसल जो होती है चावल के साथ जितने भी फसल लगाए जाते हैं सब खरीफ के फसल आता है। वहीं गेहूं के फसल के साथ जितने भी फसल और भी उगाई जाती है उनको हम रबी की फसल कहते हैं। तो आप समझ गए होगे इन तीनों फसलों की विशेषताओं के बारे में। मेजर क्रॉप्स ऑफ इंडिया, आवर नेक्स्ट टॉपिक। मेजर क्रॉप्स ऑफ इंडिया। इंडिया इज ग्रो ऑलमोस्ट ईच एंड एवरी क्रॉप्स, कैन यू थिंक्स व्हाई? दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट हियर। द इंडिया इज ग्रो ऑलमोस्ट ईच एंड एवरी क्रॉप्स। इफ यू कंसिडर द वैरायटी ऑफ क्रॉप ग्रो फ्रॉम द कश्मीर टू कन्याकुमारी एंड वेस्टर्न कोस्टल ऑफ गुजरात टू स्टेमली नॉर्थन ईस्टर्न स्टेट ऑफ अरुणाचल प्रदेश, देयर वुड बी हंड्रेड्स ऑफ क्रॉप्स। वी ग्रुप ऑल दिस ग्रुप क्रॉप्स इन टू द फोर ब्रॉड टाइप्स। लेट अस डिस्कस देयर मेन क्रॉप्स अंडर ईच टाइप्स ऑफ डिटेल। इन दिस टेबल देयर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट हियर अ टाइप्स ऑफ क्रॉप मीनिंग्स एंड मेजर क्रॉप्स हियर। The food grain crops here, a crop that is used to human consumption only there. A major crops here, rice, wheat, maize, millet, pulses and oil seed. There is a food grains here crops. But commercially crop is a crop which are the growing for sale. Either raw material from a semi-processed form. But major crops here, cotton, jute, sugarcane, tobacco and oil seed. That's important. And the next year, third year, plantation crop. Plantation crop is which are the growings on plantations covering large estate. There is example tea, coffee, coconut and rubber. But the next year fourth is a horticulture. Horticulture is a section of the agriculture which the fruits and vegetables are growing. There is a fruit and vegetable in this type. On come here the main is a food grains on the detail. The next year food grain. On the detail here, the first of all rice, the food grains is the first year rice is. Rice is the most important from crop of India. It is a predominantly as a kharifs or summer crop. It's a cover about 1/3 of total cultivated area of country and provide a food to more than half of the Indian population. Maximum population of the India is of rice consumer. Do you know what types of geographical condition are required for rice cultivations? This is an important question. If you look at the rice growing area of India, you should be find that this is the only crop in India which is growing in a variety of condition and interesting below. Therefore, there are some of the geographical condition are flowing here. The first of all here, a geographical condition is the temperature. Temperature is the most important here. The rice required to hot and humidity condition. The rice is required to hot and humidity condition. The temperature should be a fairly high, is 24 Celsius. Mean monthly temperature with the average temperature of 22 Celsius to 32 Celsius. There is a temperature is the main growing of the rice in this temperature. And the next year, rainfall. There is a rainfall is important. Rainfall is a ranging between to the 150 to 300 centimeter is suitable for its grow in area of Punjab, Haryana and western Uttar Pradesh, where a rainfall is the less than 100 centimeter. Rice is cultivated with the help of irrigation. They're important. And the next year, soil. Rice is grow in the variety to soil condition, but deep clays and loamy soil provide their ideal condition. The rice is primarily is grow in the plain area. It is also grow below sea level at the
कुटनाद केरल। हिल एड्रेस ऑफ द नॉर्थन ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया इज द वैली ऑफ कश्मीर। द नेक्स्ट ईयर लेबर। लेबर इज इंपॉर्टेंट। द राइस कल्टिवेशन रिक्वायर्ड टू इजिली अवेलेबल चीप लेबर बिकॉज मोस्ट ऑफ द एक्टिविटीज एसोसिएटेड विद देयर आर लेबर ऑरिएंटेड एंड आर नॉट अ वेरी वेल सिचुएटेड फ्रॉम द मैकेनिज्म। एंड द इंपॉर्टेंट ईयर डिस्ट्रीब्यूशन। Rice grow in almost all the state of India. Rice growing to almost all of the state of India. The main rice producing state are Tamil Nadu, West Bengal, Andhra Pradesh, Bihar, Jharkhand, Uttarakhand, Chhattisgarh, Punjab, Odisha, Uttar Pradesh, Karnataka, Assam and Maharashtra. It is also growing in Haryana and Madhya Pradesh, Kerala, Gujarat and Kashmir Valley. This is the most important. Let's see the map, the detail of the rice on the map. On your screen, there is the most important map here of India rice production. India has rice production is a major area and other area is also here. There is the most important. The major area is Bihar, Bengal, and Arunachal Pradesh and the maximum area on there. But is other area is very less. But is the most important is a major area, Bihar, and this also is a Jharkhand, and the all area is important here. The next year, wheat. The wheat is the second most important food crop of India, the next to be rice. It is a rabi or winter crop. It is sown in the beginning of the winter and harvested in the beginning of summer. Normally in northern India, the sowing of the wheat began to the month of October, November, and harvesting is done in the month of the March, April. This is the staples of the food of millions of people, particularly in their northern and northern western region of India. Unlike rice, wheat is growing mostly as a rabi or winter crop. That's important. And let's see the detail. Some of the geographical condition are flowing. This is important here. Geographical condition. First of all here, temperature. There is a temperature. It's a primary crop for a mid-latitude grassland. It's a required cool climate. There is a cool climate is required on this crop. The ideal temperature here are between 10 Celsius to 15 Celsius, means the less temperature at the time of sowing and 21 Celsius to 26 Celsius at the time of reaping and harvesting. That's important. Geographic conditions on temperature. And next year, rainfall. Wheat travel well in an area receiving annual rainfall of about 75 cm. The rainfall is required here, 75 cm annual rainfall, about 100 cm in the upper limit for a wheat cultivation. As you know, area is receiving more than 100 cm of rainfall are the suitable for the rice cultivation. Like a rice, wheat can be also be a growing by irrigation method is area where a rainfall is less than 75 cm. But on the other hand, the frost at the time of flowering and hailstorm at the time of reaping can causing heavy damage to the wheat crop. And the next year, soil. Although this wheat can be grown in a variety of soil, but bale down is a fertile loamy and clammy loamy soil is the best situated from the wheat cultivations. Plant areas are very well situated from wheat production. And most of all here, labor. Wheat is a highly mechanized and require less labor. And the next year, distribution. The main regions of wheat production is India are UP, Punjab, Haryana, Rajasthan, Madhya Pradesh, Gujarat, Maharashtra, UP, Punjab and Haryana together produce more than 66% of the total wheat of the country. That's important. Punjab and Haryana together produce more than 66% of the total wheat of the country. That's the most important. Let's see the map. On your screen, there's the most important wheat production. You know that the major area here, Punjab and Haryana. Punjab, Haryana has 66% for all over India. There's 66%. That's important. The production of wheat are 66% of Punjab and Haryana. And the less there is a
34% is other side of India. That is important. The next year, milts. Milts are short duration warm weather crops, and these are called to grain crop and are used for both food and fodder. Fodder, these are the kharif crop, and these are sown in the May, August, and the harvesting in October, November. Today, milts are mostly consumed by poor people as their staple food. In India, a lot of milk is growing, and this is now by the various local name. The sum of there is jowar, bajra, ragi, kora, skodan, khatki, haraka, bauti, raga, ira. This is the most important name as common here. In India, jowar, bajra, and ragi are growing on the large area, but unfortunately, area is under this crop has a drastically reduced over the year. Some of the geographical condition for growing this crop are flowing. There's important geographical condition here. The first of all here, temperature crops here, these crops are there growing where temperature is high, with a range is between 27 Celsius to 32 Celsius. This is important temperature. And then rainfall, as I mentioned earlier, that milts are dry land crop. Therefore, the rainfall ranging from 50 to 100 centimeters ideal for there is a cultivation. There is 50 to 100 centimeters ideal is a cultivation. And the next year, soils and milts are the less sensitive to soil defenses. And there can be grow in there is inferior abels and loamy soil. That is important. And the next year, distribution. The distribution, jowar bajra is growing both in North and South India, whereas ragi is generally concentrated in the South India. Jowar bajra is growing to the Madhya Pradesh, Gujarat, Rajasthan, Maharashtra, Karnataka, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Haryana and Punjab. Ragi is generally concentrated in the Southern India. There is a Tamil Nadu, Karnataka and Andhra Pradesh, there is the most important distribution here. And the next year, pulses. The pulses is important here. It includes a number of crops which are mostly is a leguminous as provided the invaluable protein to be a vegetarian population of India. There is a vegetarian population of India. There is a protein of source of pulses here. As they have here, the source of protein is a comparison to be those who consume a meat and fish, and they also serve as a excellent forage and grain concentrate in the cattle feed. Apart from that, this is a leguminous crops have to capacity to be fixed atmospheric nitrogen in the soil and are normally rotated with the other crops to be maintained and restored soil fertility. A large variety of pulses are found in India. There is a important large variety of pulses are found in India, and these are a gram, tur, arhar, the peasant pea as a red gram, urad, black grams, moong, green grams, masoor, lentil, and kulthi is a horse's gram, matar, peas, etc. But among this is above to mention it to the variety only a gram and tur and arhar are more important because they are important. Arhar is very important for here. The first of all here, gram. Gram is the most important of all the pulses. It is account for about 37% of the production and about 30% of the total area of pulses in India. It is a rabi crop which is sown between to the September and November. And it is harvested between to the February and April. It is either cultivated as a single crop or mixed with the wheat, barley, and seeds and mustard. That's important. Important also here, a geographical condition. Some of geographical condition are flowing here. The important temperature. First of all, temperature. It is growing in the wide range of climatical condition. The mild, cool, and comfortably dry climate with the 20 Celsius to 25 Celsius temperature. But rainfall is very less here.
40 to 45 सेंटीमीटर रेनफॉल इन द फेवरेबल फॉर अ ग्राम कल्टिवेशन. दिस इंपॉर्टेंट रेनफॉल हियर एंड सॉइल इट इज ग्रोइंग वेल ऑन द लोमी सॉइल इज इंपॉर्टेंट बट डिस्ट्रीब्यूशन इज हियर सी नाउ देयर इज ग्राम इज कल्टिवेटेड इन अ सर्वल पार्ट ऑफ कंट्री हाउएवर 90% ऑफ द टोटल प्रोडक्शन कम फ्रॉम अ फाइव स्टेट ओनली. There is a 90% come to the only five state. The name here, this state are the Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Rajasthan, Haryana and Maharashtra. There is a five state, 90% is giving here on population. The next year, commercially crop. Commercially crop, there is an important. As I mentioned in the beginning of the lesson, commercial crop are those crop which are growing for a sale. Either a raw material from, semi-proceed from. In this section, we will be learn more about the selected cash crop. Selected a cash crop here, sugar cane, cotton, jute. That is the most important crop here. But two is range, tea and coffee also. And three is oil seed, groundnut, mustard and rapeseed. This is important. But first of all, on your screen, there is a sugar cane. Sugar cane, you think life without sugar is your everyday life. There sugar is most important. Everyday life uses here. It is almost impossible to be think of life without a sugar. You know, sugar can belong to be a bamboo family of plants and it is a indigenous of India. It is a kharif crop. It is a main source of sugar, gur and khandasari. Sugar, gur and khandasari. It also provides a raw material from to the manufacturing of alcohol. Bigness of the crust can it reduce, has also the multiply uses. It is used for manufacturing of paper. It is also can efficient, a substitute for the petroleum product and a host of other chemical product. A part of it is also used as a fodder. That's important. The important is most of geographical condition for the growth of sugar cane are as following. That's important. The geographical condition here. First of all, here on screen, temperature. Temperature require hot and humidity climate with on average temperature of 21 Celsius to 27 Celsius. There is a most important ideal temperature on growth of sugar cane. And the rainfall is important. Rainfall is a 75 to 150 centimeter rainfall is available for a sugar cane cultivation. That is the ideal here also a rainfall here. 75 to 150. Irrigation is required in those area where rainfall is less than is prescribed limited. And the next year, soil. It is can be grow in a variety of soil. In fact, sugar cane can be tolerate any kind of soil that can be retain a moisture. But deep, rich, loamy soil is ideal for its growth. The soil should be rich in nitrogen, calcium, and phosphorus. But neither it should be too acidic nor alkaline. Flat plain and the level plateaus is an advantage for sugar cane cultivation because it is a facilitated irrigation and transportation of cane to be a sugar mills. Sugar cane cultivate require heavy manure and fertilizer because it is acute for the fertility of soil quickly and extensive. That is important. And the next year, labor. Labor is a retained cultivation and required chief labor. Ample human hands are required at every stage. Sowing, hoeing, weedings, irrigation, cutting, and carrying sugar cane to be a factories. There's a labor, the chiefs, this is important here. The next year, distribution. The distribution is important here. India has the largest area under the sugar cane cultivation in the world and the second largest producer next to be Brazil. The India is the largest area under sugar cane cultivation in the world, but second largest producer is next to be Brazil. As for a distribution of sugar cane cultivation in India is concerned, there are three districts. Geographical region in a country, these regions are the Satluj Ganga Plain from the Punjab to Bihar containing
51% ऑफ द टोटल एरिया एंड 60% ऑफ कंट्रीज टोटल प्रोडक्शन. इंपॉर्टेंट सतलुज गंगा प्लान फॉर पंजाब टू बिहार कंटेनर्स 51% ऑफ द टोटल एरिया ऑफ 60% ऑफ कंट्री एज अ टोटल प्रोडक्शन. एंड दिस ब्लैक सोयल बेल्ट फ्रॉम द महाराष्ट्र टू बी तमिलनाडु अलॉन्ग द ईस्टर्न स्लोप ऑफ द वेस्टर्न घाट एंड कोस्टल आंध्र प्रदेश एंड कृष्णा रिवर वेल इज इंपॉर्टेंट फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एयर सुअर कैन बट इंपॉर्टेंट एयर मैप ऑफ द नेक्स्ट ऑन योर स्क्रीन. On your screen, there's a most important map here, the India sugar cane production. You know that the major sugar cane part here, Bihar, there is some part, Uttar Pradesh is the most important, Punjab, Haryana, and other side is the Maharashtra also, and Kanyakumari is another side here. But Gujarat is here is only important. This is important, sugar cane production in the India is the maximum part here. The next year, cotton. Cotton is the most important fiber crops not only for India but also of the entire world. It is not only provides a raw material from a cotton textile industry but also its seed is used to the vanaspati oil industry. There is a cotton that is the most important. There is a cotton here use of the crops in the textile industry but also is a vanaspati oil industry. The cotton seeds also used as a part of the fodder for a milch cattle for a better milk production. Cotton is basically a kharif crop and growing in the tropical and subtropical area. This is important here. And the next year, some of the geographic conditions are flowing here. Important. First of all, here temperature. Cotton is a crop of tropical and subtropical area and require uniformly high temperature varying between 21 Celsius and 30 Celsius. This is important and ideal temperature here. But rainfall, it is growing mostly in the area having at least 210 forest-free days in a year. There is 210 forest-free days in a year's rainfall. It's a required modest amount of rainfall of 50 to 100 centimeter. And however, cotton is successfully growing with the help of irrigation in the area where is rainfall is less than 50 centimeter. And high amount of rainfall is beginning and the sunny and dry weather at the time of reaping are very useful for the good crops. And the next year, soil. Cotton cultivation is very closely related to the black soil and Deccan and the Malwa plateau. However, it is also grow well is a alluvial soil for the Satluj Ganga plain and red and laterite soil is a peninsular region. And also important here, labor. Labor as a picking of the cotton has not been made of mechanized till up now. Therefore, the lot of cheap and efficient labor is required at the time of picking. There is important mechanized it till now there. And distribution here, India has the largest area under cultivation and third largest producer of cotton, next only for China and the USA. Within the country, 2/3 of the total area and production is shared by 4 states. The main state for the cotton production are Punjab, Maharashtra, Gujarat and Haryana. Let's see map on the next on your screen. Here show the map that is important. India is a cotton production. You know that the Punjab side and the Rajasthan areas also occupy and cotton major is a part here. And there is a Maharashtra, Gujarat and some other parts of cotton production in India. That is important here. The next year, oil seeds. Oil seeds are important. It's one of the important group of commercially crop in India. In fact, India has the largest area of production of oil seed in the world. Oil extract from the oil seeds not only from an important item of our diet, but also serve as a raw material for the manufacturing of hydro-generated oil, paint, varnish and soap and lubricant etc. There is oil seed is the most important for daily to life.
ऑयल केक देर इज रिड्यूस आफ्टर द ऑयल इज एक्सट्रैक्ट फ्रॉम द ऑयल सीड फ्रॉम एज इम्पोर्टेंट कैटल फीड एंड मेन्यूर ऑल्सो द इम्पोर्टेंट हियर एंड ग्राउंड नट ग्राउंड नट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑयल सीड ऑफ इंडिया ग्राउंड नट इज ग्रोइंग बोथ एज अ खरीफ एंड रबी क्रॉप बट 90 to 95% of the total area is devoted to be kharif crop. The groundnut is important. And let's see geographical condition. Here show some of the geographical condition are the flowing here important. First of all, temperature. Temperature travels is based in the tropical climate and require 30 Celsius to 20 Celsius temperature is important. 20 to 30 Celsius temperature required for this groundnut is growing. And rainfall here, 50 to 75 centimeter rainfall is favorable for a groundnut. And cultivations, this is important. 50 to 75 centimeter rainfall is favorable for a groundnut and cultivation. It is highly susceptible to be forest, is prolonged, drought and continuously rain and stagnant water. And therefore, dry winter is needed at the time of raping. That's important. The next is soil. There is a well drained, light, sandy loamy, red, yellow, and black soil are well suited from the cultivation. That's important. The soil here, sandy loamy, red, yellow, black soil is suited to the cultivation. And also is important a distribution. It is the most important oil seed of India and account for about half of the major oil seed produced in a country. India is the largest producer of groundnut in the world and account for about 1/3 of the world as the production. This is the most important. The India here is the world has accounted about there 1/3 of the world of the production. Andhra Pradesh, Tamil Nadu and Gujarat are three main producers of groundnut in India and account for about 60% of total production. Another 30% of the total production come from to the Maharashtra, Karnataka and Odisha. The important 60% is Andhra Pradesh, Tamil Nadu and Gujarat. The main important area of production of the groundnut. But 30% here Maharashtra, Karnataka and Odisha. The next year, plantation crop. Their plantation crop is important here. First of all, tea. India is famous for its tea garden. India is famous for its tea garden. You must have heard about the tea garden of Assam and Darjeeling in the West Bengal. Assam and Darjeeling, the ideal area of tea plantation. It's began said that the tea plantation in India was started by the British in 1923. When wild tea plants were discovered by them in the hill and forest area of Assam. Tea is made from to the tender spore out the tea plant by drying them. At present, India is the leading tea producing country in the world. China and Sri Lanka were respectively second and third largest producer of tea. But India is the first country is a higher production of tea. And let's see the geographical condition. Some of the geographical condition for the growth of tea are flowing here. First of all, temperature. The temperature is the most important variable here. It is required hot and wet climate. It is required hot and wet climate. The ideal temperature for the growth of tea versus and leaf varies is between 20 Celsius to 30 Celsius temperature. Its temperature either rises above 35 Celsius or goes below to 10 Celsius. It would be harmful for the growth of tea bushes and leaves. The next year, rainfall. The rainfall is important as the mentioned above. The tea require a good amount of rainfall ranging between 150 to 300 centimeter, and the annual rainfall should be well distributed throughout the year. The long dry spell is harmful for a tea. The next year, soil. Tea bushes grow well is well drainage, deep, favorable, loamy soil. However,
virgin forest soil rich in the humus and the iron content are considered to be the best soil for the tea plantation. And tea is a shaded loving plant and growing better when to plant it along with the shady trees. The next year labor. Cheap and efficient labor is required for the tea production. That is important. Cheap and efficient labor is required for the tea production. But distribution here, Assam is the leading producer that account for more than 50% of tea production of India. Assam, there is a 50% of production of tea. And tea producing area of Assam are there a hill slope and bordering of Brahmaputra and Surmal Valley. West Bengal is the second largest producer of the tea, whereas tea is mostly growing in the district of Darjeeling, Siliguri and Jaipurguri and Koch Bihar district. There is the most important tea production area. Tamil Nadu is the third largest producer, whereas the tea growing area and the mostly distracted to be Nilgiri Hill. That's important. Let's see on map on screen to the next. On your screen, there's the most important map here. India tea production. India is a tea production. The major area is the Darjeeling. They're the most important Assam side. But some part of Kerala, there is important shown on screen. But the other area is the important for the Uttarakhand side. The next year, coffee. Coffee, do you know from where is coffee was brought to be India? It is the indigenous crop of Ethiopia. Is Ethiopia Semilia Plateaus. From the Ethiopia, it was taken to the Yemen in an 11th century. Yemen in an 11th century from the Arabia, there are seeds were brought to be a Baba Buddhans in the 17th century and the where rises to the Baba Buddhan hills of Karnataka. But it was the British planter who took a keen interest and a large coffee estate were established in the hill of the Western Ghat. There is a coffee the important here. And the next year, geographical condition. Let's see. The sum of the geographical condition of the growth of coffees are flowing here. First of all, temperature. Temperature is varied about here. It is required hot and humid climate with the temperature varying between to the 15 Celsius and 28 Celsius. It is generally growing under shade trees. Therefore, a strong sunshine and the high temperature of 30 Celsius. First, and there is snowfall harmful for coffee cultivation. There is a snowfall, it's a harmful coffee cultivation. And dry weather is necessary at the time. Wrapping of varies. That's important. Wrapping of varies, there is a necessary for the time. And the next year, rainfall. The rainfall between 150 to 250 centimeters is favorable for a coffee cultivation. That's important. 150 to 250 centimeters is favorable for a coffee cultivation. And the next year, soil. Well-drained is a rich of variable loamy soil containing good deal of humus and mineral like iron and calcium are ideal for a coffee cultivation. The soil must be appropriately manured to be turned there as a replenishing fertilizer and to increase some productivity. This is the most important here, soil. The soil is a loamy soil. And the next year, labor. Labor like the tea coffee cultivation also require a plenty of cheap and skilled labor for a various purpose like a sowing, transplanting, pruning, plunging, drying and grading and packing of coffee. This is important, the labor. And distribution here, Karnataka, Kerala and Tamil Nadu are main state of the coffee production in India. Yadi hum yahan par baat kare, तो यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक आया है भारत की प्रमुख फसलें। कहते हैं भारत में अगर हम बात करें फसलों की तो यहाँ पर जो है वैरायटियों की कमी नहीं है। यहाँ पर बहुत से वैरायटी जो है उगाए जाते हैं और सबका अपना महत्वपूर्ण स्थान है। देखा जाए तो भारत जो है बहुत ही विभिन्नताओं से भरा हुआ देश है। तो कहते हैं यहाँ पर जैसे टेम्परेचर अलग अलग होती है,
कहते हैं राज्य अलग अलग जैसे होते हैं, उसी प्रकार से इनका क्रॉप का भी डिस्ट्रीब्यूशन अलग अलग क्षेत्रों में डिफरेंट टाइप्स का होता है। तो ये भारत की जो है प्रमुख फसलों के अंतर्गत बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर पॉइंट है जिसको आपको समझना चाहिए, और ये कई महत्वपूर्ण एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेगा, चाहे CBSE में बहुत जगह पर जो है 9th क्लास में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इवन कि 10th में भी होता है, प्लस NIS बोर्ड में भी होता है। तो कंपटीशन के जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें किसी भी क्रॉप के बारे में टेम्परेचर या मिट्टी के बारे में पूछ लिया जाता है, तो कई मानने में ये महत्वपूर्ण यहाँ पर ये प्रश्न उठता है। तो आपको इसके लिए जो है पूरे टॉपिक को देखने के लिए 3-5 सेंटर को देखना पड़ेगा और समझना पड़ेगा कि आखिर इसमें कौन कौन क्रॉप की क्या क्या विशेषता है। तो आप बने रहे 3-5 सेंटर के साथ, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ भारत की प्रमुख फसलों की, तो मैं एक बात बता दूँ आपको कि भारत में लगभग हर प्रकार की फसलें होती है। भारत में देखा जाए, भारत ऐसा देश है जहाँ पर हर प्रकार की फसलें जो है बहुत ही आसानी से उगाई जाती है। क्या आप सोच सकते हैं ऐसा क्यों, क्या कारण है कि भारत में जो है सैकड़ों प्रकार की फसलें उगाई जाती है? यदि हम कश्मीर से कन्याकुमारी और गुजरात के पश्चिमी तट से जो है अरुणाचल प्रदेश के चरम उत्तर पूर्वी भागों को ध्यान से देखें, तो ये सैकड़ों प्रकार की फसलें मिल जाती हैं हमें। और इन सभी प्रकार की फसलों को हम 4 वर्गों में विभक्त किए हैं, इसके बारे में हम बहुत ही विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे और हर एक फसल का जो है आपको ब्यूरो यहाँ देंगे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आपके लिए रहेगा और आपके एग्ज़ाम के लिए भी। देखिए, जो आज हम करेंगे फसलें जो होंगे, खाद्य फसलें होंगे, नकदी फसलें होंगे, वृक्षारोपण फसलें होंगे और एक और फसल होंगे जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो पहले सबसे पहले बात हम करें खाद्य फसलें, तो इसका अर्थ यही होता है कि ये फसलें मानव उपयोग के लिए बहुत उपयोगी होता है और जनरली तौर पर मानव इसका सुबह से शाम तक यूज़ करता है। इसमें प्रमुख फसलें आती है चावल, गेहूँ, मक्का, बाजरा और दालें। उसके पश्चात आता है नकदी फसलें, ये फसलें शुद्ध एवं अर्ध प्रकृत रूप से बेचने के लिए ही उगाई जाती हैं, क्योंकि नाम से ही आपको समझ में आ गया होगा नकदी फसलें। और नकदी फसलें का जो जनरली उपयोग होता है वो बेचने के लिए ही होता है। अगर इसमें हम मुख्य तौर पर देखें तो कपास, जूट, गन्ना, तंबाकू, तिलहन काफ़ी महत्वपूर्ण फसलों आते हैं नकदी फसलों के अंतर्गत। उसके पश्चात आता है वृक्षारोपण या बागवानी फसलें। देखिए, वृक्षारोपण फसलों का अर्थ क्या है, ये फसलें वृक्षारोपण के द्वारा बड़े क्षेत्र पर उगाए जाती हैं। जैसे आपको पता ही है चाय, कॉफ़ी, नारियल, रबर, ये ऐसे फसल हैं जो वृक्षारोपण के द्वारा जो है इसको उगाया जाता है। वही अगर हम बागवानी फसलों की बात करें तो बागवानी फसलों के अंदर जो है कृषि का वह भाग जो फल और सब्जी उगाई जाती है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण, चारों के चारों जो हैं काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। चलिए पहले के बारे में हम जो है विस्तार पर चर्चा करें और जानें कि इसके अंतर्गत कौन कौन से फसल है और इसकी क्या विशेषता है। चलिए सिर्फ देखते हैं, यहाँ पर जो हमारे समक्ष आता है पहली फसल खाद्य फसल। देखिए, खाद्य फसल के अंतर्गत जो आता है फसल वो है चावल, और आपको पता है कि चावल कितना महत्वपूर्ण है और चावल के जो है हजारों वैरायटी है जिसके बारे में आप यहाँ पर जानोगे। कहते हैं चावल भारत का सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल है और यह मुख्य रूप से खरीफ या गर्मी की फसल है, यानी खरीफ के फसल के अंतर्गत जो है चावल की फसल आता है। आपको पता है कि चावल जो होती है इम्यूनिटी काफ़ी होती है, उस समय लगाई जाती है, यानी जून जुलाई में जो है चावल को लगाने का प्रावधान है और यह देश के कुल खेती क्षेत्र का लगभग 1/3 भाग पर होता है। भारत का यह देखा जाए तो आधी आबादी से ज़्यादा लोगों को भोजन प्रदान करता है, यानी चावल जो है भारत के आधा से अधिक आबादियों को जो है भोजन प्रदान करने के लिए महत्वपूर्ण फसल है। कुल आबादी का ज़्यादातर लोग चावल खाने वाले ही होते हैं। देखा जाए तो चावल काफ़ी जो है लोग शौक से खाते हैं। क्या आप जानते हैं कि चावल उत्पादन के लिए किस तरह के भौगोलिक परिस्थिति की आवश्यकता होती है? यदि आप भारत में चावल उत्पादक क्षेत्रों को देखें तो आपको पता चलेगा कि चावल ही एक ऐसी फसल है जो विविध परिस्थितियों में उगाई जाती है, यानी इसकी जो अगर हम बात करें भौगोलिक परिस्थितियाँ तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। चलिए देखते हैं भौगोलिक परिस्थितियाँ क्या हमें चावल के बारे में और बताती है। देखिए, हमारे समक्ष जो आया है कुछ भौतिक परिस्थितियाँ, यानी चावल की क्या भौतिक परिस्थितियाँ होगी। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो हम तापमान की बात करेंगे, वर्षा की बात करेंगे और वितरण की बात करेंगे, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है हर एक फसलों के लिए, कोई भी मटेरियल्स के लिए, और ये आपको एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है, क्योंकि एग्जामिनर इन्हीं में से क्वेश्चन पूछता है कि इसके लिए कितने टेम्परेचर की जरूरत पड़ता है, किन क्षेत्रों में ये मिलता है, इसके लिए आदर्श जो है वर्षा कितनी मात्रा होती है और इसका प्रमुख राज्य क्या है। तो ये सारे क्वेश्चन जो है एग्जामिनर की तरफ से पूछे जाते हैं, और अगर आप टॉपिक को ही समझ लोगे तो आपके लिए कोई भी क्वेश्चन जो है अछूता नहीं रह पाएगा।
तो इम्पोर्टेंट है। चलिए देखते हैं तापमान क्या बताता है हमें। तापमान की बात करें चावल की खेती के लिए, तो चावल के लिए गर्म और आर्द्र यानी ह्यूमिडिटी वाला परिस्थितियों की आवश्यकता होती है, यानी इसमें गर्म भी चाहिए और ह्यूमिडिटी भी चाहिए, और ये सबसे आदर्श जो होता है जून जुलाई का समय जो होता है इसी प्रकार की होती है। तापमान सामान्यतः अधिक यानी 24 डिग्री सेल्सियस औसतन मासिक तापमान होना चाहिए, जो कि एक आदर्श तापमान के रूप में देखा जा सकता है। साथ ही चावल की अच्छी उपज के लिए औसतन तापमान जो है 22 से 32 डिग्री सेल्सियस के बीच सबसे उत्तम माना जाता है, यानी चावल के उत्पादन के लिए 22 से 32 डिग्री सेल्सियस तापमान काफ़ी आदर्श तापमान माना जाता है। यदि हम वर्षा की बात करें तो कहते हैं चावल उत्पादन के लिए जो है 150 से 300 सेंटीमीटर के बीच वर्षा उपयुक्त है, यानी चावल की खेती देखा जाए तो पानी के अंदर ही काफ़ी पर्याप्त होती है, यानी पानी इसके लिए आदर्श होती है। पंजाब हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश यहाँ वर्षा की मात्रा जो है 100 सेंटीमीटर से भी कम है, और चावल खेती सिंचाई की मदद से की जाती है, यानी पंजाब हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो है सिंचाई के माध्यम से चावल का उत्पादन जो है धरल्ले से किया जाता है। अगर हम बात आगे करें मिट्टी की मृदा की, तो कहते हैं चावल विभिन्न प्रकार के मिट्टी परिस्थितियों में उगाई जा सकती है, यानी चावल जो है कोई भी मिट्टी में बहुत ही आसानी से उगाई जा सकती है। लेकिन हम अगर आदर्श मिट्टी की बात करें तो चिकनी मिट्टी और बलुआही मिट्टी जो है आदर्श स्थिति प्रदान कर सकती हैं, यानी अगर आप कोई भी मिट्टी में चावल की खेती करोगे तो अच्छा ही होगा, बट इसके लिए अगर और अच्छे चाहते हो तो चिकनी मिट्टी और बलुआही मिट्टी जो है काफ़ी आदर्श मिट्टी माना जाता है। और चावल मुख्य रूप से मैदानी क्षेत्रों में ही उगाया जाता है, यानी चावल के लिए मैदानी क्षेत्र काफ़ी आदर्श क्षेत्र होता है, क्योंकि इसको रख रखाव के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण भी रहता है, और यह समुद्र तल के नीचे जो है केरल के कुहेलनान और उत्तर पूर्वी राज्य में जो है पहाड़ी ढलानों तथा कश्मीर घाटी में उगाया जाता है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर हम बात यहाँ पर करें श्रम की, तो कहते हैं चावल की खेती के लिए आसानी से उपलब्ध सस्ते श्रम की आवश्यकता होती है, और चावल खेती से संबंधित गतिविधियों के केंद्र में श्रम ही होता है, इसकी खेती में मशीनीकरण ज़्यादा उपयुक्त नहीं होती, तो ये काफ़ी इसको जो है इम्पोर्टेंट बना देता है कि चावल की खेती के लिए अधिक मशीनों की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि इसको लगाना बहुत ही सरल होता है और इसको काटना भी बहुत सरल होता है। अगर हम बात करें वितरण की यानी डिस्ट्रीब्यूशन की, तो ये मैं आपको बता दूँ कि चावल भारत के लगभग सभी राज्यों में उगाए जाते हैं, और मुख्य चावल उत्पादक राज्यों की बात करें हम, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, बिहार, झारखंड, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, पंजाब, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, असम और महाराष्ट्र है, और यह हरियाणा, मध्य प्रदेश, केरल, गुजरात और कश्मीर घाटी में उगाया जाता है, जो एक और भी आदर्श जगह बताया जा सकता है। अब इसी बात को अगर हम मैप में देखने की कोशिश करें और एनालाइज करें तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि आपके एग्जाम में मैप भी आने वाला है, तो आप इसे ये देख सकते हो कि इस क्षेत्र में जो है चावल की खेती अधिकतम होता है। चलिए देखते हैं मैप और समझने की कोशिश करें कि चावल का उत्पादन कौन कौन से क्षेत्र हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो कि भारत में चावल उत्पादन क्षेत्र ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आप देखिए प्रमुख क्षेत्र जो कि जो है डार्क ग्रीन आपको शो हो रहा होगा, तो इसमें आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि किस किस राज्य में होगा, आपको देख रहे हो कि उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, इवन केरल, सब क्षेत्रों में जो है बेखूबी जो है चावल की प्रमुख उत्पादन होती है। अगर कुछ क्षेत्रों में देखें जहाँ पर कम मात्रा में उत्पादन होता है, तो ये देख सकते हो कि पंजाब, हरियाणा, ठीक है, और उत्तर प्रदेश के कुछ पार्ट भी है, इवन महाराष्ट्र के भी पार्ट भी दिख रहा होगा, गुजरात के भी पार्ट कुछ नज़र आ रहे हैं, तो ये आपके मैप के अंतर्गत समझना बहुत ही आसान हो जाता है। एग्जामिनर जो है प्रमुख फसल उत्पादन जो देखा जाए चावल की, तो उसके बारे में जरूर जो है मैप के अंतर्गत क्वेश्चन पूछता है, तो इस मैप को अगर आप समझ लेते हो तो ये काफ़ी आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। अब देखिए, चलिए देखते हैं अगला टॉपिक क्या है। आगे हमारे समक्ष आया है गेहूँ। देखिए गेहूँ काफ़ी महत्वपूर्ण है, कहते गेहूँ तो सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न है, और यह भारत में चावल के बाद रवि या सर्दियों की फसल मानी जाती है, क्योंकि यह रवि फसल है और इसको सर्दियों में जो है लगाने का प्रावधान है। यह सर्दियों की शुरुआत में बोया जाता है और गर्मी की शुरुआत में इसको काट लिया जाता है। आमतौर पर उत्तर भारत में गेहूं की बुआई जो है अक्टूबर नवंबर के महीनों में ही होती है, और कटाई जो होती है मार्च अप्रैल के महीनों में किया जाता है, यानी मार्च अप्रैल में इस कटाई का समय काल होता है, और यह विशेष रूप से भारत के उत्तरी और उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में लोगों का जो है भोजन का मुख्य स्रोत है। यानी देखा जाए तो भारत के उत्तरी और उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में लोग जो है गेहूं का जो है बहुत ही महत्वपूर्ण उपयोग करते हैं। अगर बात करें चावल के जो है
विपरीत गेहूं ज़्यादातर जो है रवि और सर्दियों के फसल के रूप में उगाया जाता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है गेहूं। अब चलिए देखते हैं इसके भौगोलिक परिस्थितियाँ। अब हमारे समक्ष जो आया है भौगोलिक परिस्थितियाँ, देखिए भौगोलिक परिस्थितियाँ के अंतर्गत जो आया है, सबसे पहले हम तापमान पर नज़र डालें तो तापमान यहाँ पर बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण बात रखता है, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पर जैसे सर्दियों में बोई जाती है तो जनरल सी बात है यहाँ पर टेम्परेचर भी कम ही चाहिए, लेकिन काटने का समय काल जो होती है गर्मियों का टाइम, क्योंकि पकने में इसको गर्मी की आवश्यकता होती है, तो कटाई जो है गर्म टाइम में की जाती है। तो तापमान के अंतर्गत बात करते हैं, मुख्य रूप से मध्य अक्षांश चरगाह की फसल है और इसे ठंडे जलवायु की आवश्यकता होती है, और बुआई के समय आदर्श तापमान जो होनी चाहिए वो 10 से 15 जो है डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, जो कि काफ़ी आदर्श मानी जाती है 10 से 15, और पकने एवं काटने का समय जो होता है 21 से 26 डिग्री सेल्सियस तापमान होना चाहिए, तो ये इसका आदर्श तापमान माना जाता है। तापमान काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर रखता है। अगर हम वर्षा की बात करें तो इसकी वर्षा जो है कम की आवश्यकता होती है, लगभग जो है 75 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में गेहूँ की फसल जो है बहुत सफल है, यानी 75 भी इसके लिए चल जाती है काम। गेहूँ की खेती के लिए अधिकतम वर्षा की मात्रा 100 सेंटीमीटर के आसपास ही चाहिए, और आपको पता है कि 100 सेंटीमीटर से ज़्यादा वर्षा वाले क्षेत्रों में चावल उगाया जाता है, क्योंकि जहाँ पर 100 से अधिक होती है टेम्परेचर बरसात, वहाँ पर जो है चावल उगाने की प्रावधान किया गया है, और चावल की तरह ही वर्षा की मात्रा 75 सेंटीमीटर से भी कम चाहिए, और वहाँ सिंचाई द्वारा गेहूँ उगाया जा सकता है। पकने के समय हल्की वर्षा पैदावार बढ़ाने में मददगार होती है, यानी देखिए जब इसको पकने का समय होता है, अगर बरसात हो जाती है तो इसके फल जो होते हैं काफ़ी मोटे मोटे हो जाते हैं, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि पकने के टाइम अगर बरसात हो जाती है तो पैदावार जो है काफ़ी बढ़ भी जाती है, तो ये महत्व रखता है। परंतु दूसरी ओर पुष्पन के समय पाला और काटने के समय ओला भी गेहूँ की पैदावार काफ़ी कम कर देता है। आपको पता है जब इसको गेहूँ काटने का समय होता है तो बरसात भी जो है ओला भी इसको ख़राब कर देता है, इवन कि जब पुष्पन के टाइम होता तब पाला भी मारता है, तो इसके कारण भी गेहूँ का जो है उच्चतम उत्पादन होने के लिए आदर्श जो है नहीं बना सकता। उसके पश्चात हमारे समक्ष है मृदा। देखिए यहाँ पे गेहूँ की खेती विभिन्न प्रकार की मिट्टी पर किया जा सकता है, परंतु अनुकूल जल निष्कर्षण वाली उपजाऊ दोमट और चिकनी मिट्टी गेहूँ के उत्पादन के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त है, क्योंकि अगर देखा जाए तो गेहूँ के उत्पादन के लिए दोमट और चिकनी मिट्टी काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है अपना स्थान। लेकिन बात वहीं हम श्रम की करें तो कहते हैं गेहूँ की खेती विशेष क्षेत्र पर की जा सकती है और यह काफ़ी यंत्रकृत है, यानी इसको यंत्र का काफ़ी उपयोग किया जाता है, अंततः कम श्रम की आवश्यकता इसमें होती है और यंत्रों की आवश्यकता अधिक होती है। अगर वितरण की बात करें डिस्ट्रीब्यूशन की तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। भारत में गेहूं उत्पादन के मुख्य क्षेत्रों में उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र काफ़ी महत्वपूर्ण क्षेत्र है। वहीं बात करें देश में कुल उत्पादन का 66% से भी ज़्यादा भाग केवल उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा में ही होता है। आप समझ सकते हो कि 66% गेहूँ का उत्पादन जो है सिर्फ 3 स्टेट करता है, उत्तर प्रदेश, पंजाब और हरियाणा। अब चलिए देखते हैं मैप में कि इन क्षेत्रों को किस प्रकार दर्शाया गया है। देखिए आपके समक्ष जो प्रस्तुत यहाँ पर मैप हुआ है काफ़ी महत्वपूर्ण है, भारत गेहूँ उत्पादन क्षेत्र। अब देखिए इसका क्षेत्र, आप जैसे हमने बात किया था कि 66% जो है 3 राज्यों ने ही ले लिया है, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब, तो इसी बात को यहाँ भी दर्शाया गया है। पर मुख्य क्षेत्र जो है आप देख सकते हो कि हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश और कुछ क्षेत्र जो है मध्य प्रदेश के भी दिख रहे हैं, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक है, एग्जाम व्यू से अगर आपको क्षेत्र पूछा जाए तो आप बेखूबी जो है इन क्षेत्रों को गेहूँ उत्पादन के क्षेत्र के रूप में दर्शा सकते हो। ठीक है, तो ये काफ़ी मैप इम्पोर्टेंट रहता है। चलिए आगे देखते हैं अगला टॉपिक क्या है। आगे हमारे समक्ष आया है बाजरा। बाजरा कम अवधि वाला गर्म जो है मौसम का फसल है, यानी बाजरा जो है कम अवधि वाला गर्म मौसम का फसल है और यह मोटे अनाज की फसल के रूप में जाना जाता है, और इन्हें भोजन और चारा दोनों के लिए उपयोग किया जाता है। भोजन के लिए भी उपयोग किया जाता है तो चारा के लिए भी उपयोग किया जाता है, और यह खरीफ की फसलें हैं, यानी देखा जाए तो ये जो है खरीफ की फसल है और यह मई अगस्त में बोया जाता है और अक्टूबर नवंबर में काटा जाता है। आज बाजरा आमतौर पर गरीब लोगों का मुख्य भोजन बन गया है। आज देखा जाए तो गरीब लोग जो है बाजरे का जो है बेखूबी प्रयोग करते हैं, और भारत में बाजरा बहुत उगाया जाता है
और विभिन्न भागों में अनेक स्थानीय नामों से जाना जाता है। इनमें कुछ ज्वार भी कहते हैं, बाजरा भी कहते हैं, रागी भी कहते हैं, कोरा भी कहते हैं, कोदो भी कहते हैं, कुटकी भी कहते हैं, राका भी कहते हैं, बाउटी, राजगिरी आदि। यानी देखा जाए तो साधारण नामों में इसको बहुत से नामों से जाना जाता है। और भारत में ज्वार, बाजरा और रागी बड़े क्षेत्र पर उगाए जाते हैं, पर दुर्भाग्य से इस फसलों के अंतर्गत क्षेत्र की कमी बड़ी तेजी से हुई है। यानी देखा जाए तो बहुत ही आज के समय में जो है इसका उत्पादन बहुत ही कम गया है। यदि अब बात हम करें इन फसलों को उगाने के लिए कुछ भौगोलिक परिस्थितियाँ किस प्रकार है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। पहला तो आपको पता ही है कि तापमान, क्योंकि कोई भी फसल हो उसका तापमान, वर्षा, मृदा, वितरण काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान अपना रखता है। तापमान की बात करें तो ये फसलें वहाँ उगाई जाती है जहाँ उच्च तापमान होता है और जहाँ तापमान में जो है 27 से 32 डिग्री सेल्सियस के बीच होना चाहिए। यानी देखा जाए तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है कि तापमान जो है 27 से 32 सेल्सियस डिग्री टेम्परेचर के बीच होना चाहिए, तो ये काफ़ी महत्व रखता है अपने जगह पे। वहीं वर्षा की बात करें तो जैसे कि पहले भी चर्चा की गई है कि बाजरा शुष्क भूमि फसल है, इसलिए 50 से 100 सेंटीमीटर की वर्षा बाजरा के लिए काफ़ी उपयुक्त रहेगा। बात करें मृदा की, तो मृदा तो आपको पता है मिट्टी की कमियों के प्रति बाजरा कम संवेदनशील है। यानी ये निम्न जलोद या चिकनी बलुआई मिट्टी में उगाया जा सकता है। तो देखा जाए तो ये जो है मिट्टी के प्रति कम संवेदनशील, यानी किसी भी मिट्टी में उगाना बहुत ही सहज हो जाता है। उसके पश्चात बात करें वितरण की, तो कहते हैं ज्वार बाजरा उत्तर और दक्षिण भारत में उगाया जाता है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, जबकि आम तौर पर रागी दक्षिण भारत में केंद्रित है। मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, पंजाब में ज्वार बाजरा उगाया जाता है और आमतौर पर रागी जो है दक्षिण भारत में तमिलनाडु, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में केंद्रित है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए आगे आया है दलहन, काफ़ी महत्वपूर्ण है दलहन। दलहन में अनेक फसलों को रखा जाता है जो ज़्यादातर फली होती है। यानी दलहन तो आपको समझ में आ गया कि दालों की हम बात करने जा रहे हैं, ज़्यादातर फली होते हैं। यह भारत के शाकाहारी लोगों के लिए अमूल्य प्रोटीन का स्रोत माना जाता है। जो व्यक्ति शाकाहारी हैं उनके लिए जो है ये प्रोटीन का अमूल्य स्रोत माना जाता है दलहन। कहते हैं मांस और मछली खाने वालों की तुलना में शाकाहारियों की जो है प्रोटीन प्राप्ति के स्रोत कम है और वो पशुओं के लिए चारा और अनाज के प्रमुख स्रोत होते हैं। इसके अतिरिक्त ये फली फसलों वायुमंडलीय नाइट्रोजन को जो है मिट्टी में योगकृत करती है, सामान्यतः अन्य फसलों से जो है आवर्तित करके मृदा की उर्वरता में भी बनाए रखा जा सकता है। भारत में विभिन्न प्रकार के दलहन पाया जाता है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। और भारत में देखिए तो बहुत तरह के जो है दलहन पाया जाता है और ये चना, तूर, अरहर, उड़द, मूंग, मसूर, कुल्फी, मटर आदि काफ़ी महत्वपूर्ण दलहन चीज़ें हैं, परंतु इस सब में चना और तूर या अरहर ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यानी चना और अरहर काफ़ी महंगे भी हैं तो काफ़ी उपयोगी भी हैं और सभी घरों के शान भी हैं। अरहर महंगा है तो चना जो है उससे काफ़ी सस्ता है, तो इनका जो है हर एक घर में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यदि बात हम करें यहाँ चना की, तो कहते हैं चना अभी दालों में सबसे महत्वपूर्ण है और कुल दलहनों के उत्पादन का जो है 37% भाग चने से ही आता है, जबकि चना दालों के कुल क्षेत्रफल का 30% पर ही चना होता है और यह रबी की फसल है जो सितंबर में नवंबर के बीच में ये बोया जाता है और फरवरी से अप्रैल के बीच में काट लिया जाता है। यह या तो एक नगद फसल के रूप में खेती की जा सकती है या गेहूं, जौ, आसी या सरसों के साथ मिलाकर खेती की जा सकती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और महत्वपूर्ण तो और भी है इसकी भौगोलिक परिस्थिति। चलिए देखते हैं भौगोलिक परिस्थिति। कहते हैं अगर हम भौगोलिक परिस्थितियों की बात करें तो सबसे पहले तो यही आता है तापमान। कहते हैं तापमान विस्तृत जलवायु परिस्थिति में चना की खेती की जा सकती है। यानी कोई भी परिस्थिति जो है तापमान की इसकी खेती के लिए उपयुक्त होती है, लेकिन 20 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस तापमान के साथ हल्के शीतलन जलवायु एवं शुष्क अवस्था काफ़ी उत्तम माना जाता है चना की खेती के लिए। और वर्षा की मात्रा देखें तो वर्षा इसमें मान्य नहीं करता, यानी 40 से 45 सेंटीमीटर वर्षा चना की खेती के लिए काफ़ी अनुकूल माना जाता है। अगर हम मिट्टी की बात करें तो यह चिकनी बलुआई मिट्टी पर अच्छी उपज देती है, तो इसलिए चिकनी और बलुआई मिट्टी जो होती है काफ़ी आदर्श मिट्टी मानी जाती है।
यदि हम बात करें वितरण की, हालांकि चना देश के कई भागों में होता है और यद्यपि कुल उत्पादन का 90% भाग 5 राज्यों से ही आता है और ये 5 राज्य काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, जैसे मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा और महाराष्ट्र। कहते हैं ये 5 राज्य जो है चना उत्पादन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है नकदी फसलें। देखिए, नकदी फसलें का अपना एक अलग स्थान है और ये व्यापार के लिए बेखूबी यूज़ किया जाता है, तो इसकी महत्वता को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। यद्यपि पाठ की शुरुआत में उल्लेख किया गया था कि नकदी फसलें उन फसलों को कहा जाता है जिसे या तो शुद्ध या जो है अद्र प्रकृति के रूप में बेचने के लिए ही उगाया जाता है, और इस भाग में कुछ चुने हुए नकदी फसलों के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे, जैसे गन्ना, कपास, जूट, दो पेय पदार्थ चाय और कॉफ़ी के बीज, तेलहन, मूँगफली, सरसों और जडेप सीड्स। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है ये, और इस भाग में हम अधिक जो चयनित नकदी फसल यानी गन्ना, कपास, जूट के बारे में सीखेंगे। देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं कि पहला हमारा जो है फसल नकदी फसल कौन है। पहली जो यहाँ पर नकदी फसल आया है वह गन्ना। देखिए, क्या आप अपने दिनचर्या में बिना चीनी के जीवन की कल्पना कर सकते हो? संभव ही नहीं है। आज देखिए, कहते हैं शुगर की भी बीमारी है लेकिन शुगर के बिना हम रह नहीं सकते, तो आप सोच सकते हो कि हमारा जो दिनचर्या होती है वो चीनी से कहीं ना कहीं शुरू ही होती है। चीनी के बिना जीवन के बारे में सोचना असंभव सी बात लगती है। क्या आप जानते हैं कि गन्ना बांस परिवार के अंतर्गत आता है, यानी गन्ना जो होता है बांस के अंतर्गत आता है, यानी बम्बू जो होती है इसके वंशज के रूप में देखा जा सकता है, और यह भारत के लिए स्वदेशी है और यह एक खरीफ फसल है। यह चीनी, गुड़ और जो है खड़ साड़ी का जो है मुख्य स्रोत के रूप में देखा जाता है। इवन की शराब तैयार करने के लिए कच्चे माल प्रदान करता है, यानी शराब का जो है उत्पादन के लिए भी जो है गन्ने का हम बेखूबी उपयोग करते हैं। खोई कुचले और गन्ने के अवशेष का भी कई उपयोग होते हैं और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। यह कागज बनाने के लिए भी प्रयोग किया जाता है और यह पेट्रोल उत्पादन के लिए कारगर विकल्प है, यानी पेट्रोल उत्पादन करने के लिए गन्ना जो है कारगर विकल्प के रूप में आने वाला समय में अपना स्थान निभा सकता है। इसके अतिरिक्त अन्य रासायनिक उत्पादक का भी विकल्प के रूप में है और इसके चारों के रूप में भी उपयोग किया जाता है, तो चारों के रूप में भी उपयोग करना बहुत ही महत्वपूर्ण बनाता है। गन्ना के उत्पादन के लिए कुछ भौगोलिक स्थिति इस प्रकार से हम समझ सकते हैं। सबसे पहले तो तापमान की बात करें तो यहाँ पर इसके लिए वार्षिक औसत तापमान जो है 21 से 27 डिग्री सेल्सियस के साथ गर्म और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है, यानी ये ह्यूमिडिटी कंडीशन में काफ़ी अच्छा ग्रोथ करता है। वर्षा की बात करें तो गन्ना की खेती के लिए जो है 75 से 150 सेंटीमीटर वर्षा काफ़ी अनुकूल मानी जाती है, और जहां वर्षा निर्धारित सीमा से भी कम हो उन क्षेत्रों में सिंचाई की आवश्यकता होती है, तो ये सिंचाई के द्वारा भी इसकी उत्पादन बढ़ाया जा सकता है। उसके पश्चात आता है मिट्टी। देखिए, यह विभिन्न प्रकार की मिट्टियों में उगाया जा सकता है। वास्तव में गन्ना किसी भी मिट्टी में हो सकती है। गन्ना जो है किसी भी मिट्टी में होना स्वाभाविक बनाता है, जिसमें नमी बनाए रखने की क्षमता हो, यानी नमी होगा तो गन्ना की खेती बेखूबी की जा सकती है। लेकिन गहरी चिकनी बलुआही मिट्टी इसके पैदावार के लिए एक आदर्श मिट्टी मानी जाती है, लेकिन देखा जाए तो गहरी चिकनी बलुआही मिट्टी इसके पैदावार के लिए आदर्श मिट्टी है, और मिट्टी जो है नाइट्रोजन, कैल्शियम और फॉस्फोरस में समृद्ध होना चाहिए, लेकिन ना तो ये अम्लीय हो और ना ही क्षारीय हो। ये भी बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है, ना तो ये अम्लीय में होता है ना अधिक क्षारीय में होता है, ये न्यूट्रल में काफ़ी अच्छा फसल दे सकता है और समतल मैदान और चौरस पठार खेती के लिए लाभदायक भी काफ़ी रहता है, क्योंकि खेती की सिंचाई और गन्ने की ढुआई आसान होती है, तो गन्ने खेती के लिए ज़्यादा खाद और उर्वरक की आवश्यकता है, क्योंकि यह जल्दी और बड़े पैमाने पर मिट्टी की उर्वरकता को खींच लेती है, क्योंकि कहते हैं ये काफ़ी मात्रा में जो है मिट्टी की उर्वरकता जो बहुत आसानी से हर्ष कर देती है। उसके पश्चात बात करें हम श्रम की, तो कहते हैं यह श्रम केंद्रित होती है और इसके लिए जो है सस्ते श्रम की आवश्यकता होती है। हर एक अवस्था में मानव के उपयोग की आवश्यकता होती है, जैसे बुआई के लिए, गुडाई, निराई, सिंचाई, कटाई, गन्ने के जो है चीनी मिल तक की धुलाई, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर हम वितरण की बात करें, दुनिया में गन्ने की खेती का धार भारत में सबसे बड़ा क्षेत्र है, यानी देखा जाए तो गन्ना के उत्पादन में भारत नंबर 1 है और दूसरा नंबर पर स्थान आता है ब्राज़ील का, यानी भारत नंबर 1 है गन्ना के उत्पादन में और दूसरा नंबर पर आता है ब्राज़ील। जहाँ तक भारत में गन्ने की खेती की वितरण के संबंध है,
देश में तीन विशेष क्षेत्रों में ये उगाए जाते हैं। तो ये देखते हैं कौन कौन से तीन क्षेत्र हैं। देखा जाए तो सतलुज जो है पंजाब बिहार तथा जो है सतलुज गंगा का मैदान भाग देश के 51% गन्ना क्षेत्र तथा 60% गन्ना उत्पादन करता है। तो आप समझ सकते हो सतलुज पंजाब से बिहार तक जो है कितना महत्वपूर्ण है। बात करें पश्चिमी घाट से पूर्वी घाटों के साथ महाराष्ट्र जो है तमिलनाडु तक काली मिट्टी का एक पट्टी है। अगर बात करें तटीय आंध्र प्रदेश की कृष्णा नदी आदि का तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर मैप में भी आप देख सकते हो भली भांति कि गन्ना के प्रमुख क्षेत्र जो है, जैसे आप देख सकते हो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार के भी कुछ क्षेत्र हैं, इवन कि महाराष्ट्र भी दिख रहा होगा, गुजरात भी दिख रहा होगा। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्षेत्र है गन्ना उत्पादन के क्षेत्र के अंतर्गत, और कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आता भी है और मैप में भी भरने को आता है। तो ये काफ़ी आपके लिए महत्वपूर्ण मैप रहता है। उसके पश्चात आता है कपास। देखिए कपास काफ़ी महत्वपूर्ण है। कपास ना केवल भारत बल्कि पूरी दुनिया के सबसे महत्वपूर्ण रिश्तेदार फसल है। यानी कपास देखा जाए तो हर क्षेत्र में अपना विशेष स्थान रखता है, और यह न केवल सूती वस्त्र उद्योग के लिए कच्चा माल उपलब्ध कराता है बल्कि इसके बीज से वनस्पति तेल उद्योग में भी काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रहता है। तो आप समझ सकते हो कि कपास की फसल कितना महत्वपूर्ण है। कहते हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्री के साथ साथ जो है ये रिफाइनरी ऑयल के क्षेत्रों में भी काफ़ी कारगर सिद्ध होता है। कपास के बीज भी बेहतर दूध उत्पन्न के लिए दुधारू पशुओं के चारे के रूप में भी उपयोग किया जाता है। ये कपास के बीज से जो है बेहतर दूध देने वाले गायों में जो काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर स्थान रखता है। कपास मूल्य जो है स्वरूप से ये काफ़ी खरीफ के फसल के रूप में वर्गीकृत किया गया है, और उष्णकटिबंधीय और उप उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में ही होता है। तो कपास की खेती काफ़ी महत्वपूर्ण है हर क्षेत्रों के लिए, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण इसकी भौगोलिक परिस्थितियाँ हैं। चलिए देखते हैं भौगोलिक परिस्थिति देख के ही हम आगे एनालाइज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कि भौगोलिक परिस्थितियाँ किस प्रकार है। अगर हम तापमान की बात करें तो कपास उष्णकटिबंधीय और उप उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों की फसल है, और इसके लिए सामान्य रूप से तापमान चाहिए 21 से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस के बीच होना चाहिए। यानी 21 से 30 डिग्री सेल्सियस जो है एक आदर्श तापमान माना जा सकता है। यदि हम वर्षा की बात करें तो वर्षा आम तौर पर कम से कम पाला मुक्त यानी 210 दिन वाले क्षेत्रों में उगाया जा सकता है, और इसके लिए 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। जहां वर्षा 50 सेंटीमीटर से भी कम है वहां सिंचाई द्वारा सफलतापूर्वक जो है इसे उगाया जा सकता है। और अच्छे कपास की उपज के लिए आरंभ में उच्च वर्षा और प्रवृत्त होने के समय शुष्क और धूप वाला मौसम काफ़ी लाभदायक होता है। जैसे कि आप समझ सकते हो गेहूं का जैसे पैदावार होता है वैसा ही इसका भी उसी के अंतर्गत आता है, क्योंकि गेहूं में भी होता है तापमान जो है बुआई के समय कम चाहिए और कटाई के समय उच्च तापमान की आवश्यकता होती है। उसके पश्चात आता है मृदा। देखिए कपास की खेती बहुत ही बारीक से डेक्कन और मलबा पठार की काली मिट्टियों में संबंधित है। हालांकि ये सतलुज गंगा के मैदान और प्रायद्वीपीय भारत के लाल और लेटराइट जलोद मृदा में अच्छी तरह से उपजाया जाता है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है। यदि आप बात करें हम श्रम की तो कहते हैं कपास के चुनने के काम को अब तक जो है यंत्रीकृत नहीं किया जा सका, क्योंकि कपास को चुनने के लिए अभी भी मशीनों का उपयोग इसमें नहीं किया जाता है। अंततः कपास चुनने के लिए सस्ते एवं कुशल मजदूर की आवश्यकता होती है, क्योंकि आने वाला समय में हो सकता है कि यंत्र बन जाए इसके लिए, लेकिन अभी तो जो है हम श्रम पे ही निर्भर है। अगर हम वितरण की बात करें तो भारत में विश्व का सबसे बड़ा कपास उगाने का क्षेत्र है, यानी भारत में सबसे अधिक जो है कपास उगाई जाती है। तथा यह विश्व के तीसरा बड़ा उत्पादक देश है, यानी भारत जो है विश्व में तीसरा बड़ा देश है, और सबसे पहला नंबर पर चीन आता है, उसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका आता है, उसके बाद तीसरा नंबर पर भारत का स्थान है। क्योंकि कपास आपको पता है इतना महत्वपूर्ण है, तभी तो चाइना का अर्थव्यवस्था इतनी मजबूत है, और इवन कि संयुक्त राज्य अमेरिका का भी अर्थव्यवस्था इतना मजबूत है क्योंकि वो कपास की फसल के लिए काफ़ी अनुकूल है और वो काफ़ी इस पर जोर भी देती है। इसलिए चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका नंबर 1-2 पे है, और भारत जो है तीसरे नंबर पे इसके अंतर्गत आता है। और कई बार ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कपास की खेती के लिए सबसे जो है किस राज्य में सबसे किस देश में सबसे अधिक होता है, तो चीन सबसे नंबर 1 है, तो आपको पता लग ही गया होगा। और ये भी पूछा जा सकता है भारत का जो है कपास उत्पादन में कौन सा नंबर है, तो नंबर 3 है। तो कई तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, सिर्फ आपको टॉपिक समझ में रहना बहुत जरूरी है। देश के भीतर कुल क्षेत्रफल और उत्पादन का 2/3 भाग
चार राज्यों से ही आता है। कपास उत्पादन के लिए मुख्य राज्य जो है पंजाब, महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा, इन क्षेत्रों में उगाई जाती है। और आप जानते भी हो कि ये क्षेत्र काफ़ी अमीर है, क्योंकि कपास इतनी महत्वपूर्ण है कि हर जगह जो है अपनी महत्ता को बनाए रखता है। अब चलिए इसी के अंतर्गत हम मैप भी देख लेते हैं, और मैप में जर्नली सी बात है आपको पंजाब, महाराष्ट्र, गुजरात और हरियाणा का ही जो है बात देखी दिखाई देगी, प्लस कुछ और भी दिखाई देगी। तो चलिए मैप को हम अध्ययन करें और समझने की कोशिश करें कि मैप में जो है कपास का वितरण किस प्रकार से दर्शाया गया है। देखिए आपके समक्ष जो प्रस्तुत हुआ है भारत में कपास उत्पादक क्षेत्र, जैसे कि आप देख ही रहे होंगे कि ये जो काफ़ी है, गुजरात भी दिख रहा होगा आपको, महाराष्ट्र भी, पंजाब, राजस्थान के क्षेत्र भी कुछ दिख रहे हैं। तो ये कपास उत्पादन के लिए काफ़ी प्रमुख क्षेत्र हैं जो आपके स्क्रीन पे मैप के अंतर्गत दिखाई दे रहा है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और काफ़ी ज़रूरी भी है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है तिलहन। देखिए भारत में वर्जित फसलों के महत्वपूर्ण समूहों में तिलहन एक बहुत ही काफ़ी महत्वपूर्ण फसल है, और भारत तिलहन के क्षेत्र और उत्पादन विश्व में अग्रणी है, यानी काफ़ी महत्वपूर्ण जो है तिलहन के उत्पादन, भारत का स्थान सबसे महत्वपूर्ण है। वास्तव में भारत के तिलहन से निकलते तेल न केवल हमारे आहार का मुख्य भाग है, बल्कि हाइड्रोकृत तेलों, पेंट, वर्निश, साबुन, चिकनाई आदि निर्माण के लिए कच्चे माल के रूप में इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए तिलहन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण अपना स्थान रखता है। तिलहन से तेल निकलने के बाद जो है बचा अवशेष महत्वपूर्ण पशु आहार और खाद्य के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो आप समझ सकते हो कि पशुओं के लिए भी इम्पोर्टेंट है, प्लस खेत के लिए भी इम्पोर्टेंट है, और इम्पोर्टेंट इवन कहते हैं ह्यूमंस के भी लिए, मानव के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इसे जाने कितने प्रकार के चीज़ों का जो है सफलतापूर्वक प्रयोग किया जाता है। अगर सबसे पहले हम तिलहन की बात करें तो आता है मूंगफली। मूंगफली ये भारत का सबसे महत्वपूर्ण तिलहन है, और मूंगफली खरीफ और रवि फसल दोनों के रूप में उगाया जाता है। अब देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन गया ना यहाँ पर, कि ऐसा कौन सा फसल है जो खरीफ के अंतर्गत भी आता है और रवि के भी अंतर्गत आता है। तो ऐसा फसल सिर्फ मूंगफली है। मूंगफली खरीफ और रवि फसल दोनों के रूप में उगाया जाता है, लेकिन कुछ क्षेत्रफल का जो है 90-95% क्षेत्र खरीफ फसलों के रूप में ही है। यानी देखा जाए तो मुख्य तौर पर इसको खरीफ की फसल ही कहा जाता है, लेकिन इसको रवि की फसल के रूप में भी उगाने का प्रावधान है। अब यदि हम बात करें तापमान की, तो कहते हैं तापमान काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है, जो कि हमारे भौगोलिक परिस्थिति के अंतर्गत है। उष्णकटिबंधीय जलवायु में सबसे अच्छा उपज होता है, और इसके लिए 20 डिग्री सेल्सियस से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस तापमान की आवश्यकता होती है। यदि हम बात करें वर्षा की, तो कहते हैं 50 से 75 सेंटीमीटर वर्षा जो है मूँगफली तेल के लिए काफ़ी अनुकूल है। यानी 50 से 75 सेंटीमीटर वर्षा मूँगफली के खेत के लिए काफ़ी अनुकूल है, और यह अतिरिक्त जो है ठंड, लंबे समय तक सूखा और लगातार बारिश और स्थिर पानी के प्रति अति संवेदनशील है, इसलिए पकने के लिए समय शुष्क और शीत ऋतु की जरूरत होती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, और आपको पता है देखिए ये सर्दियों में ही काफ़ी मिलता है हमें। अगर हम मिट्टी की बात करते हैं, इसकी खेती के लिए अच्छी निकास वाली हल्के रेतीली दोमट लाल मिट्टी और काली मिट्टी काफ़ी उपयुक्त होती है। यानी हल्के जो है रेतीले दोमट लाल पीली और काली मिट्टी काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। उसके पश्चात वितरण की बात करें, तो कहते हैं यह भारत का सबसे महत्वपूर्ण तिलहन है, और देश में उत्पादित जो है कुल प्रमुख तिलहनों में से आधा भाग मूंगफली द्वारा ही पूरा होता है। अब भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा मूंगफली का उत्पादन करता है, और विश्व उत्पादन का एक तिहाई भाग भारत में ही होता है। देखिए एक तिहाई ही होता है, बाकी सारे पार दूसरे देशों में होता है। और भारत में प्रमुख मूंगफली उत्पादक राज्य जो है आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात काफ़ी महत्वपूर्ण राज्य हैं, जहाँ पर जो है मूंगफली का उत्पादन की जाती है। और ये तीनों राज्यों में मिलकर भारत कुल उत्पादन का 60% देता है। यानी आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात भारत को 60% मूंगफली का उत्पादन देता है, और अन्य 40% भाग महाराष्ट्र, कर्नाटक और उड़ीसा से आता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है वृक्षरोपण फसल। देखिए वृक्षरोपण फसल काफ़ी महत्वपूर्ण नाम है, और आपको पता होगा भी कि वृक्षरोपण फसल है। और वृक्षरोपण फसल के अंतर्गत देखें तो पहला नाम तो हमारा चाय का ही आता है, क्योंकि आपको पता है सुबह हो या शाम चाय के बिना ज़िंदगी है बेकार, ये आप लोग भली भांति जानते हो। कहते हैं लग जाए जिसको चाय का आदत एक बार, वो मांगे बार बार चाय। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है, और आपको पता है भारत में
सबसे अधिक चायों का जो है उपयोग किया जाता है, और इसलिए चाय काफ़ी महत्वपूर्ण है। पहले के समय में भारत में चाय का उत्पादन नहीं होता था, लेकिन जब अंग्रेज आए तो अपने साथ चाय के बगान भी लेते हुए आए और कर दिए भारत को भी चाय के आदि। और देखा जाए तो चाय में कैफीन होता है, जो एक तरह का जहरीला पदार्थ होता है, और ये धीरे धीरे इंसान को ख़त्म भी कर सकता है। तो चाय का सेवन कम हो तो ही बेहतर है। बात करें हम चाय की, तो कहते हैं चाय भारत बगानों के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है, और असम और पश्चिम बंगाल में दार्जिलिंग के चाय बगानों के बारे में आपने सुना ही होगा, दार्जिलिंग जहाँ पर चाय का उत्पादन काफ़ी अधिक होता है। और ये कहा जाता है कि भारत में चाय बगान अंग्रेज़ों द्वारा 1923 में शुरू किया गया था, यानी भारत में चाय का बगान जो 1923 में शुरू किया गया था, और उस समय उन लोगों द्वारा असम के पहाड़ी और वन क्षेत्रों में जंगली चाय पौधों को खोजा गया। चाय पौधों के कोमल अंकुरित पत्तों को सुखाकर तैयार की जाती है, और वर्तमान में भारत दुनिया में अग्रणी चाय उत्पादक देश बन गया है, और चीन और श्रीलंका दूसरे और तीसरे स्थान पर आता है। यानी भारत जो है खपत करने में भी नंबर वन है और उगाने में भी नंबर वन है। उसके बाद चीन का दूसरा स्थान और श्रीलंका का जो है तीसरा स्थान आता है, यानी चीन का दूसरा स्थान आता है और श्रीलंका का तीसरा स्थान आता है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, और भारत जो है नंबर वन है कंज्यूम करने में भी और उत्पादन में भी। अब चलिए इसकी भौगोलिक परिस्थिति देखें। यदि हम बात करें चाय के उत्पादन के लिए कुछ भौगोलिक परिस्थितियाँ, तो देखिए तापमान सबसे पहले आता है। इसके लिए गर्म और नम जलवायु की आवश्यकता होती है, और चाय पौधों और पत्तियों के विकास के लिए आदर्श तापमान जो होता है 20 डिग्री सेल्सियस से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस के बीच में होता है। यदि तापमान 35 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा या 10 डिग्री सेल्सियस से कम चला जाता है तो चाय की झाड़ियाँ और पत्तियों के विकास के लिए काफ़ी हानिकारक सिद्ध होता है। तो देखिए कोई भी फसल उगाने के लिए तापमान जो होता है ये काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। उसके पश्चात आता है वर्षा की, यानी वर्षा भी काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है। जैसे कि ऊपर उल्लेख किया गया है कि चाय उत्पादन के लिए ज़्यादा वर्षा चाहिए। अब वर्षा का वितरण पूरे वर्ष भर कुल मिलाकर एक जैसा होना चाहिए, यानी लंबा सूखा काल चाय के लिए घातक सिद्ध हो सकता है। इसलिए यहाँ वार्षिक वर्षा जो है 150 से लेकर 300 सेंटीमीटर होना चाहिए, और जनरली सी बात है ये कंडीशन हमें असम के साइड ही प्रयुक्त होता है। अगर मिट्टी की बात करें तो मिट्टी भी साफ है कि चाय पौधे जो है चाय के पौधे अच्छी निकास वाले गहरे मुरे चिकनी बलुआई मिट्टी में बहुत ही बढ़ता है। यद्यपि अछूता जंगली मृदा जो हुमस और लोह तत्व युक्त हो चाय बगानों के लिए सर्वोच्चतम माना जाता है। चाय छाया से नहीं पौधा है, और जब छायादार पेड़ के साथ लगाया जाता है तो इसका अच्छा विकास होता है। यानी अगर चाय का अगर बगान लगाने की विचार कर रहे हो तो आपको उसके साथ बड़े बड़े पौधे भी लगाने पड़ेंगे जो कि चाय के लिए उपयुक्त होता है। उसके पश्चात बात करें हम श्रम की, तो कहते हैं सस्ता और कुशल मजदूर चाय उत्पादन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। यानी चाय के लिए सस्ता और कुशल मजदूर होना काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर वितरण की बात करें तो असम चाय उत्पादन में अग्रणी है। असम का नाम सबसे नंबर वन है और ये नंबर वन ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पर ये सारी कंडीशन जो है बेखूबी मिल जाता है। भारत कुल चाय उत्पादन का 50% से भी ज़्यादा असम में ही होता है, और असम का चाय उत्पादन क्षेत्र जो है ब्रह्मपुत्र और सुरमा घाटी के पहाड़ी ढलानों पर की जाती है। पश्चिम बंगाल चाय का दूसरा बड़ा उत्पादक राज्य है, जहाँ चाय ज़्यादातर दार्जिलिंग सिलीगुड़ी जलपाईगुड़ी और कुछ बिहार जिलों में उगाया जाता है। तमिलनाडु तीसरा बड़ा उत्पादक राज्य है, जहाँ चाय ज़्यादातर नीलगिरी पहाड़ियों के कुछ खास भागों में ही उगाई जाती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। अब देखिए भारत में चाय उत्पादन क्षेत्र जो कि मैप के अंतर्गत है, आप देख सकते हो कि यहाँ पर दो ही स्थान तीन स्थान जो नज़र आ रहे हैं, लेकिन मुख्य जो है असम ही है। यानी कभी बार एग्जामिनर ये पूछ लेता है कि चाय का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है, तो आपके माइंड में सिर्फ इतना ही होना चाहिए असम। ठीक है, असम में ही यहाँ पर उगाया जाता है, और काफ़ी महत्वपूर्ण भी रखता है एग्जाम व्यू से। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है कॉफ़ी। देखिए कॉफ़ी, क्या आप जानते हैं भारत में कॉफ़ी कहाँ से आया है? यह इथोपिया वेस्टिनिया पठार का मूल निवासी पौधा है। यानी देखा जाए तो कॉफ़ी भारत का नहीं है, और इसे इथोपिया से लाया गया है, और यह इथोपिया का मूल निवासी पौधा है। इथोपिया से यह 11वीं सदी में अरब लाया गया था, और अरब के जो है 20 बाबा बुद्दीन द्वारा
17वीं सदी में कर्नाटक के बाबा बुडान पहाड़ी पर यह लगाया गया, लेकिन ब्रिटिश बगान मालिकों ने गहरी रुचि लिया और बड़े जो है कॉफी बगान के रूप में उत्पादन पश्चिम घाट की पहाड़ियों पर स्थापित किया गया। यानी कॉफ़ी के बात करें तो पहले भारत का ये नहीं था, लेकिन इसको जो है इथोपिया से लाया गया और इसको जो है विकास किया गया। लेकिन सबसे अधिक विकास जो है ब्रिटिश के टाइम में पीरियड में हुआ, जहाँ पर कॉफ़ी ने अपनी चरम सीमा तक पहुँचा। अगर हम बात करें इसके भौगोलिक परिस्थिति तो चलिए देखते हैं भौगोलिक परिस्थितियाँ। सबसे पहले हमारे समक्ष आया है तापमान, तो इसके लिए गर्म तथा नम्र जलवायु चाहिए जिसमें तापमान जो है 15 से 28 डिग्री सेल्सियस के बीच हो, और यह आमतौर पर छायादार वृक्षों के नीचे ज़्यादा बेहतर उगाया जाता है। यानी छायादार वृक्षों के नीचे जैसे चाय उगाई जाती है, उसी प्रकार जो है कॉफ़ी उत्पादन के भी प्रावधान है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसलिए जो है तीव्र धूप यहाँ पर देखा जाए तो 30 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा तापमान और पाला हिमवर्षा कॉफ़ी बगान के लिए घातक सिद्ध होता है। कॉफ़ी के फलों के प्रोड होने के साथ शुष्क मौसम भी जरूरी है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर वर्षा की बात करें तो हम यहाँ पर तो वर्षा कॉफ़ी खेती के लिए 150 से 250 सेंटीमीटर वर्षा अनुकूल है, यानी यहाँ पर काफ़ी अधिक वर्षा की आवश्यकता होती है। उसके पश्चात है मृदा। देखिए अच्छी निकास वाली उपजाऊ मुरमुरी चिकनी बलुआई मिट्टी की ह्यूमस लोह और जो कैल्शियम जैसे खनिजों से युक्त मृदा कॉफ़ी खेती के लिए आदर्श सिद्ध हुआ है। मृदा की उर्वरकता बनाए रखने एवं उसकी आपूर्ति बढ़ाने के लिए जो है भरपूर खाद डालना आवश्यक होता है ताकि उत्पादन ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। अगर श्रम की बात करें तो चाय की तरह कॉफ़ी की खेती के लिए विभिन्न जरूरतों को पूरा करने हेतु सस्ते एवं कुशल श्रम की आवश्यकता होती है, जैसे बुआई प्रतिरोपण छटाई तराई रंगाई क्रम निर्धारण तथा कॉफ़ी की बढ़ाई डब्बे भराई, तो काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। कहते हैं इसकी बहुत ही काफ़ी अधिक प्रोसेसिंग होती है। अगर हम वितरण की बात करें तो ये मैक्सिमम जो है कर्नाटक केरल तमिलनाडु भारत में कॉफ़ी उत्पादन के मुख्य राज्य हैं। कर्नाटक केरल और तमिलनाडु काफ़ी महत्वपूर्ण राज्य हैं कॉफ़ी उत्पादन के लिए। तो अब नेक्स्ट टॉपिक से मोस्ट इंपॉर्टेंट है अब मेजर चैलेंजेस फेस बाय इंडियन एग्रीकल्चर। दर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर द एग्जाम व्यू, मेजर चैलेंजेस फेस बाय द इंडियन एग्रीकल्चर। If you look at the challenges faced by the Indian agriculture, we can broadly group them into two categories. One category belongs to be a problem that has been too long standing. And second category of problems is a new and has been to the emerging from the prevailing agriculture practice, system challenging climate and economy. Let us discuss major challenges in a detail. First of all, here stagnation in the production of major crop. There's important stagnations in the production of major crops. Production of some of the major staple food crops like rice, beet has been a stagnating from quite some time, and this is a situation which is a wearing over agriculture and scientists is a planner and a policy maker. If this trend continues, this would be a huge gap between to the demand of ever growing population and production. Nobody want to India to go back to situation that was prevailing in our country prior to the Green Revolution, and try to find out that was the situation during to pre-Green Revolution period. The next year, high cost of farm input. The high cost of farm input is important. Over the years, rates of farm's input have increased manifold. From input is include fertilizer, insecticide, pesticide, and HYV seed. There is the most important here. There is a fertilizer, insecticide, pesticide, HYV seed from a labor cost, etc. Such and the increasing input low and mediums land holding farmer at the disadvantage. The next year soil excursions. There's important soil excursions here. One of the hand Green Revolution has a play a positive role in their reducing hunger for India. There is a reducing hunger from India. One of the other hand, it has also lead to be negative consequence.
वन ऑफ विच इज द सोयल इरिगेशन. अ सोयल इरिगेशन मीन लॉस ऑफ न्यूट्रिएंट इन द सोयल फ्रॉम फार्मिंग द सेम क्रॉप ओवर द ओवर अगेन द क्रॉप ओवर एंड ओवर अगेन एंड दिस यूजुअली हैपन इन द रेन फॉरेस्ट. द इम्पोर्टेंट सोयल इरिगेशन. एंड द नेक्स्ट ईयर डिप्लेशन ऑफ द फ्रेश ग्राउंड वाटर. डिप्लेशन ऑफ फ्रेश ग्राउंड वाटर हेयर. द सेकेंड मेजर नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस ऑफ ग्रीन रेवल्यूशन इज डिपेटिंग टू द फ्रेश ग्राउंड वाटर. यू विल बी रिमेंबर दैट एरिया वेर अ ग्रीन रेवल्यूशन वॉज सक्सेसफुल इट वॉज ड्यू टू द यूज ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर एंड इरीगेशन. मोस्ट ऑफ द इरीगेशन इज अ ड्राई एरिया ऑफ पंजाब हरियाणा वेस्टर्न उत्तर प्रदेश वॉज कैरिड आउट द एक्सक्लूसिव यूज ऑफ ग्राउंड वाटर. Today, fresh groundwater situation in this state is alarming. In the coming few years, if this types of farming practice continually, and these states are going for a phase of water famine, that is important. Depletion of fresh water, groundwater here. And the next year, advises the impact of the global climate change. That is important. Advises the impact of global climate change. Among the various challenges, global climatic changes in the recent one. It has been predicted that its impact on agriculture would be immense. Since 70% of the Indian population is engaged in agriculture activities, you can imagine the consequence it is predicted that due to the climate change, temperature would be increased from 2 Celsius to 3 Celsius. There would be an increase in sea level and more intense a cyclone, unpredictable rainfall, etc. There is a major challenge here, and this challenge would be adversely to the effect of the production of rice, wheat, and specifically is the rice. The temperature in a winter would be affect production of wheat in North India. There is a most impact. Important impact of global climate change here. The next year, impact of globalization. There is impact of globalization is important here. You can see the effect of globalization on the farm sector in India. All developing countries has been affected by it. The most evident effect is the sequence on the farmers is in income and threat to be a visibility of cultivation of India. India is due to the rises of input costs as a falling output prices. This effect is a combination of the reduced subsidy and protection to the farmers and trade liberalization expose these farmers to be competitions from the highly subsidized production in the developed world. There is an impact of globalization that is the most important on the agriculture. Globalization refer to be an increasingly global relationship of the culture, people and economical activity. And subsidy. A subsidy is a money given to the government to be help support to a business or person. And liberalization means the liberalization to be established any kind of economical activity at once time and where is a country without anticipation. Paintings and kind of so-called private and public restriction. There is a most important definition in your globalization, subsidy and liberalization. That is important. And next here, providing food security. That is important. Providing food security here. Before the introduction of green revolution in India, we were not self-sufficient in terms of our food grain production. Due to the participation of India in 1947, the network of canal irrigation system, cotton belt and wheat was met by the best Pakistan, which is now Pakistan. There is a best Pakistan, which is now Pakistan. And similarly, their jute belt and rice bowl was awarded to the East Pakistan. This Pakistan is called bowl was awarded. The rice bowl, there is important. And which is now Bangladesh. With the introduction of green revolution, production of food grain increasing, sustainability and the India become self-sufficient. However, during the last one declared
द टोटल प्रोडक्शन हैज बिकम इज अ टेनेंट वन अदर हैंड वी हैव एडेड अनदर 16 to 18 million पॉपुलेशन ओवर दिस पीरियड थोर द इंडिया हैज बिकम सेल्फ सफिशेंट इन अ गुड इट इज येट टू बी इंश्योर फूड सिक्योरिटी विच इज डिपेंडेड अपॉन असेसिबिलिटी इज अफोर्डेबिलिटी एज वेल एज न्यूट्रिशनल वैल्यू ऑफ फूड अवेलेबल वन ऑफ द बिगेस्ट चैलेंज फेसिंग इंडिया प्रोवाइडिंग टू फूड सिक्योरिटी टू बी इट्स अ पॉपुलेशन देयर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड चैलेंजिंग फेसिंग फॉर इंडिया हियर द नेक्स्ट ईयर फार्मर सोसाइड द फार्मर सोसाइड इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर अकॉर्डिंग टू द एग्रीकल्चर द फार्मर सोसाइड एवरी सोसाइड हैज अ मल्टीप्लाई ऑफ केसेस बट वेन यू हैव nearly 2 lakh of them, it make a sense for sick body common factor within that group. The society appear concentrated in the regions of high commercialization of agriculture and very high peasant debt. Cash crop farmers seem it for a more vulnerable to society than those growing of food crops. At the basic underlining cases of the crisis are remained untouched. Commercialization of countryside along with the massive decline in investment in agriculture was the beginning of decline. Withdrawal of bank credit at the time of the swearings, input prices and the crash in farm income compounded the problems. Shifting of millions from food crops to cash crop or cultivation had its own risk. Privatization of many resources has also compounded the problems. देखिए फसल के अगर बात करें और भारतीय कृषि की बात करें तो कहते हैं भारत कृषि शुरुआत से ही जो है बहुत ही समस्याओं से गुजरा है और कहते हैं भारत में बहुत से ऐसे ऐसे क्राइस देखे गए कृषि के अंतर्गत जिसका बखान करना संभव नहीं है. कहते हैं भारत में भुखमरी कारण न जाने कितने लोगों ने अपनी प्राण की आहुति दे दी और ये बहुत बड़ी चुनौती है. भारतीय कृषि के सामने प्रमुख चुनौतियाँ जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा जिसके बारे में हम यहाँ विचार करने वाले हैं तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा. यदि हम भारतीय कृषि की चुनौती को देखें तो हम उन्हें मोटे तौर पर 2 वर्गों में बांट सकते हैं. कहते हैं काफ़ी समय से चलती आ रही बहुत सी समस्याएँ प्रथम वर्ग में आती है और दूसरे वर्ग की समस्या नहीं है और इनका जन्म प्रचलित कृषि प्रथा प्रणाली एवं बदलते जलवायु और तंत्र से जो संबंधित है और मुख्य चुनौती भी जो है यहाँ पर विस्तार पर चर्चा करेंगे. अब देखिए हमारा पहला जो मुख्य चुनौती है वो क्या है. पहले चुनौती के अंतर्गत बात करें हम तो प्रमुख फसलें हैं. देखिए कुछ प्रमुख खाद्यान्न जैसे चावल और गेहूं के उत्पादन में कुछ लंबे समय से ठहराव देखा गया है. यानी गेहूँ और चावल के उत्पादन में देखा गया है कुछ ठहराव जरूर देखा गया है और ये इसलिए हमारे कृषि वैज्ञानिक आयोजक एवं नीति निर्माताओं के लिए चिंता का एक विषय बन के उभर के सामने आया है. अगर यही प्रवृत्ति बनी रही तो लगातार बढ़ती हुई जनसंख्या एवं उत्पादन का अंतर बड़ा होता चला जाएगा. इसमें कोई दो राय नहीं है. यानी इसी तरह जनसंख्या बढ़ती रही तो एक समय आएगा जहाँ पर हम इस जनसंख्या की भरपाई करने में असमर्थ हो जाएंगे. जिस तरह की स्थिति हरित क्रांति से पहले रही उस स्थिति में जाने के लिए कोई भारतीय नहीं चाहता है. क्योंकि आपको पता है हरित क्रांति से पहले जो था बहुत ही दुखदायक परिस्थिति थी जहाँ पर भरपेट खाना भी व्यक्तियों को नहीं मिलता था. अब वही परिस्थिति आने वाला समय में दोहराई जा सकती है और कोई भी भारतीय नहीं चाहता है कि वो परिस्थिति दोबारा से आए. तो आज से ही आपको समझदार बनना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा और जनसंख्या कंट्रोल करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान देना पड़ेगा. क्योंकि जब तक हम जनसंख्या कंट्रोल ना करें हरित क्रांति जो है फेल होने में अधिक देर नहीं लगेगा. हरित क्रांति से पहले अवधि की स्थिति का पता कीजिए और जानिए कि उस समय कितनी तरह क्राइसों का सामना जो है आम व्यक्तियों का करना पड़ा. उसके पश्चात अगर बात करें हम खेत निवेश में उच्च लागत. कहते हैं पिछले वर्षों में खेत निवेश के दर में कई गुना वृद्धि हुई है और इसके अंतर्गत उर्वरक, कीटनाशक, उत्तम किस्म के बीज, कृषि श्रम लागत आदि आते हैं और इस सब के कारण निम्न एवं मध्यम जोत वाले किसान ज़्यादा घाटे में होते हैं. तो आप समझ सकते हो कि आज के समय कृषि जो है बिना उर्वरक, बिना कीटनाशक, बिना उत्तम किस्म के बीज, कृषि श्रम आदि के बिना तो खेती करना आज के समय संभव ही नहीं है.
और जो घाट सबसे अधिक मध्यतम जो किसान होते हैं, निम्न और मध्य वर्ग किसान होते हैं, सबसे अधिक घाटे सहते हैं। और कहते हैं उनकी तो कृषि करने में भी उनको सफलता नहीं मिल पाती है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है मृदा उर्वरता की हर्ष। देखिए, एक और हरित क्रांति भारत ने भूख को कम करने में एक सकारात्मक भूमिका निभाई है, दूसरी ओर नकारात्मक परिणाम भी इसका देखने को मिला है। इसमें मृदा उर्वरता का जो है हर्ष लगातार होती ही चली जा रही है। मृदा उर्वरता हर्ष का अभिप्राय है कि मृदा से पोषक तत्व की कमी जो एक ही जमीन पर एक ही फसल के बार बार बोने से होता है और यह आम तौर पर वर्षा वनों में होता है, तो ये सबसे बड़ी डिसएडवांटेज हमारे लिए हो सकता है और ये एक तरह का अभिश्राप है, क्योंकि मृदा का हर्ष होना एक अच्छा फसल उगाने के लिए पर्याप्त नहीं हो सकती है और आने वाला समय में इसका बहुत ही दुष्परिणाम हमें देखने को मिलेगा। तो ये ज़रूरी है कि एक एक बार बार एक ही फसल न बोए, हम फसलों के जो है अदला बदली करके बो सकते हैं, इससे मृदा उर्वरता के हर्ष में कमी भी हो सकती है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है मीठा भूमिगत जल की कमी। हरित क्रांति द्वारा दूसरे प्रमुख नकारात्मक परिणाम जो है मीठा भूमिगत जल की कमी है। आप जानते हो कि अगर देखा जाए तो पृथ्वी पर जो है मीठा पानी, जो भूमिगत पानी है, बहुत ही कमी है। ऐसे 75% वाटर ही हमारे पृथ्वी पर ऑक्युपाई कर रखा है, लेकिन देखा जाए तो पीने योग्य सिर्फ 3% पानी ही है। और आपको याद होगा कि जिन क्षेत्रों में हरित क्रांति सफल रही थी वो रासायनिक उर्वरक और सिंचाई के उपयोग के कारण था, यानी रासायनिक उर्वरक के कारण और सिंचाई के कारण ही हमें हरित क्रांति को छू पाए। और वो क्षेत्र थे पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जो है शुष्क क्षेत्रों में भूमिगत जल के अत्यधिक उपयोग कर सिंचाई के द्वारा हरित क्रांति को सफल बनाया गया। यानी पंजाब, हरियाणा में जो है भूमिगत जलों का उपयोग बेखूबी की गई और हरित क्रांति का प्रयोग जो है हम प्राप्त कर सके। और इन राज्यों में भूमिगत जल की स्थिति और भी भयानक स्थिति पैदा होती चली जा रही है। अगर इसी प्रकार खेती आगे आने वाली कुछ वर्षों तक जारी रही तो इन राज्यों में जल का अकाल पड़ जाएगा और इसे कोई दो राय नहीं है। देखिए, यहाँ जल का अकाल पड़ने में कोई लंबा समय नहीं लगने वाला है, क्योंकि आज के समय सरकार की नीति भी बदल गया है। आज सरकार ने पानी फ्री किया है तो लोगों की मानसिकता जो है बिगड़ गई है। आज पानी जो है मतलब का बह रहा होता है, इसमें कोई कंट्रोल नहीं है। और मैं कहूँ अगर पंजाब के कुछ क्षेत्रों में अगर आप चले जाकर देख लें तो यहाँ पर जो है कहते नगरीकरण के कारण इतने बोर लगाए गए हैं कि धरती के जो अंडरग्राउंड वाटर है वो आने वाला चंद सालों में ही 100 मीटर नीचे चली जाएगी। तो ये बहुत दुखदायक परिस्थिति आने वाला है और कहते हैं पंजाब के क्षेत्रों में भयानक अकाल भी पड़ने वाला हो सकता है। अगर इसे समय रहते नहीं समझा गया और पानी का महत्व को नहीं जाना गया तो देखिएगा पानी की कितनी किल्लतें उठानी पड़ सकती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि मीठा जो भूमिगत जल की कमी है वो सबसे बड़ी समस्या उत्पन्न खड़ी कर सकती है पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के आसपास क्षेत्रों में। उसके पश्चात है वैश्विक जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभाव। देखिए, वैश्विक जलवायु परिवर्तन के अब कौन कौन से प्रतिकूल प्रभाव है। कहते विभिन्न चुनौतियों में से वैश्विक जलवायु परिवर्तन नवीनतम है और वैश्विक जलवायु परिवर्तन आए दिन बढ़ता ही चला जा रहा है और यह भविष्यवाणी की गई है कृषि पर इसके प्रभाव असीम होगा। यानी सबसे अधिक जो है वैश्विक जलवायु के परिवर्तन का कृषि पर पड़ेगा और 70% भारतीय लोग कृषि गतिविधियों में लगे हुए हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि भारत कृषि प्रधान देश ही कहलाता है। अब इसके परिणाम कल्पना कर सकते हैं। यह भविष्यवाणी की गई है कि जलवायु परिवर्तन के कारण तापमान जो है 2 से 3 डिग्री सेल्सियस वृद्धि होगी और हो भी चुकी है, इसमें कोई दो राय नहीं। हर राज्य में देख लीजिए पिछले दिनों से तुलना में अब के सालों में जो है 2 से 3 सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ ही गया है और देखते ही हो कि सब दिन जो है ये नए रिकॉर्ड बना रही है। समुद्र सतह में वृद्धि होगी और अधिक तीव्र चक्रवात आएगा और जनरली आज के समय में देखिए चक्रवात भी आ रहा है, बेशक हमें इसके पता लग जाता है लेकिन हम इसको नुकसान को रोक नहीं सकेंगे। वर्षा की भविष्यवाणी असंभव होगी। भारत के तटवर्ती भागों में समुद्री जल प्रवेश और चक्रवातों की आवृत्ति में वृद्धि कारण चावल का उत्पादन काफ़ी प्रभावित होगा। तो ये आने वाले समय में बहुत दुखदायी परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है भारत के निवासियों को, क्योंकि ये लोग नहीं समझ पाए हैं आज भी किसी प्राकृतिक चीज़ों का महत्व को। जब तक आप प्राकृतिक चीज़ों का महत्व नहीं समझिएगा आप इसको बचा भी नहीं सकिएगा
और न ही इसका महत्व को जान सकिएगा। तो प्राकृतिक चीज़ों का विशेष अध्ययन कीजिए और इसके बारे में वास्तविकता इन्फॉर्मेशन प्राप्त कीजिए। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है वैश्वीकरण का प्रभाव। देखिए भारत के वैश्वीकरण का प्रभाव कृषि के विभिन्न क्षेत्रों में आप देख ही सकती हो। सभी विकासशील देश इससे काफ़ी प्रभावित हो रहे हैं और इसका सबसे बड़ा प्रभाव किसानों की घटती आय है और भारत में खेती की निर्भरता पर जो है प्रश्न चिन्ह उठ रहा है और इसका मुख्य कारण है लगातार खर्च में वृद्धि और निर्यात कीमत में कमी। क्योंकि ये जनरली देखा गया है कि हम निर्गत कीमत नहीं कर रहे हैं। अब देखिए भारत में जो है दूसरे के सामान खरीदने की एक होड़ लगी हुई है। अपने देश में विकसित करने का कोई प्रावधान नहीं है लेकिन दूसरे देशों के लोगों को रोजगार देना भारत की एक परंपरा बन गई है। भारत के नौजवानों को जॉब देना भारत में सुनिश्चित नहीं की गई है और विदेशों से सामान खरीदना आम बन गई है। कहते हैं अगर यही बात अगर APJ अब्दुल कलाम जी सोचते तो शायद मिसाइल मैन के नाम से नहीं जाने जाते और हमारे देश में मिसाइल का विकास नहीं होता। लेकिन आजकल के गवर्नमेंट देखिए दूसरे के हथियारों खरीदते हैं, दूसरे के से हाथ मिलाते हैं और ये नहीं जानते उनका करैक्टर क्या है, उनका चरित्र कैसा है और दूसरों देशों के साथ कैसा बिहेव करते हैं। जो दूसरे देशों के साथ बिहेव करते हैं वो भारत के साथ भी कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा चेतावनी है आने वाला समय के लिए। इसलिए हमें अपना हथियारों को स्वयं ही विकसित करना चाहिए। और त्रिपाण श्री शंकर तो ये भी कहता है कि हथियार हमारे लिए क्यों, हम तो कहते हैं दोस्ताना हमारा सोच है, दोस्ताना हमारा माहौल है, तो हथियार किस लिए। कहते हैं बारूद पे बैठ के हम शांति की बातें कभी नहीं कर सकते। तो वैश्वीकरण का प्रभाव बहुत ही काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है। कहा जाता है आर्थिक सहायता की कमी और किसानों की सुरक्षा का मिला जुला प्रतिबिंबन होता है। सरकार की तरफ से बेशक लिए कुछ सहायता दी जाती है लेकिन वो सहायता उनके लिए कहते हैं ऊँट के मुँह में जो है राय के समान मानी जा सकती है। व्यापार उद्धीकरण के कारण अन्य देशों के साथ किसानों की प्रतिस्पर्धा हो जाती है जबकि विकसित देशों में उन्हें आर्थिक सहायता भी दी जाती है। तो देखिए विकसित देशों में आर्थिक सहायता देना ये प्रावधान किया गया किसानों के लिए। अब देखिए कुछ डेफिनेशन यहाँ पर है। सबसे पहले वैश्वीकरण, देखिए वैश्वीकरण संस्कृति जनता और आर्थिक गतिविधियों का विश्व स्तरीय जो है बढ़ते संबंध है। व्यवसाय या व्यक्ति जनता की मदद के सरकार द्वारा दिए जाने वाले धन को आर्थिक सहायता कहते हैं। यानी वैश्वीकरण का मतलब होता है कि संस्कृति जनता और आर्थिक गतिविधियों को विश्व स्तरीय बढ़ाने का संबंध। और वहीं आर्थिक सहायता की बात करें हम तो व्यवसाय या व्यक्ति जनता की मदद के लिए सरकार द्वारा दिए जाने वाले धन को हम आर्थिक सहायता कहते हैं। और देश के किसी भी भाग में किसी भी समय किसी भी तरह की आर्थिक जो है गतिविधियाँ उदारीकरण के अंतर्गत आता है और इसके लिए कभी भी तरह से सरकार या गैर सरकारी प्रतिबंध आमतौर पर नहीं होती है। तो यहाँ वैश्वीकरण, आर्थिक सहायता और उदारीकरण का जो है काफ़ी महत्वपूर्ण डेफिनेशन दिया गया है जिसको आपको नोट कर लेना चाहिए। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है खाद्य सुरक्षा। देखिए भारत में हरित क्रांति के शुरुआत से पहले हमारे खाद्यान्न प्राप्त नहीं थे। यानी हरित क्रांति से पहले हमारे पास इतनी मात्रा में जो खाद्यान्न नहीं थे जितनी होनी चाहिए। 1947 में भारत के विभाजन के कारण नहर सिंचाई प्रणाली कपास की पट्टी और गेहूं का कटोरा पश्चिम पाकिस्तान को चला गया, जिसे हम गेहूं का कटोरा कहते हैं, पश्चिम पाकिस्तान को चला गया जो अब पाकिस्तान के इस नाम से जाना जाता है। और इसी प्रकार जूट की पट्टी और धान का कटोरा पूर्वी पाकिस्तान को चला गया जो अब बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है। यानी देखा जाए जो भारत के महत्वपूर्ण क्षेत्र थे अब पाकिस्तान और बांग्लादेश के पास है। हरित क्रांति की शुरुआत के साथ अनाज उत्पादन में काफ़ी वृद्धि हुई है और भारत पर्याप्त अनाज पैदा करने भी लगा है। हालांकि पिछले एक दशक के दौरान कुल उत्पादन स्थिरता हो गया है और दूसरी ओर इसी अवधि में 16 से 18 करोड़ आबादी बढ़ गई है। अगर आज देखा जाए तो आबादी में हमने चाइना को भी पीछे छोड़ दिया है। तो समझ सकते हो कि आने वाला समय में किन किन मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है ये बढ़ते हुए आबादी को। भारत खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बन भी जरूर गया है और इस खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए बहुत कुछ करना अभी बाकी है क्योंकि यह उपलब्ध पोषक भोजन की उपलब्धता और सततता पर निर्भर करता है। भारत के लिए अपने लोगों को खाद्य सुरक्षा प्रदान करना बड़ी चुनौती में से एक है। और भारत में चुनौती रहेगी भी क्यों नहीं रहेगी, आम व्यक्ति जो नहीं समझ पा रहे हैं। अब देखिए कोई पार्टी में आप चले जाइए खाना को तो आप ऐसे वेस्ट करोगे जैसे कभी आपने देखा भी ना हो। खाना होता इतना खाना और ले लेते हो पूरे पूरे प्लेट भर लेते हो। तो खाना की क्यों नहीं कमी होगा भारत में,
कहते हैं जब तक हम बूंदे बूंदे अगर को हम नहीं तरासेंगे तब तक बचाव नहीं होगा। और समझदारी ये नहीं होगा कि आप एकाएक ही बहुत सारे बचा लो, कहते हैं थोड़ा थोड़ा से ही बहुत बनता है। तो अपनी आदतों को चेंज कीजिए और भोजन की सतर्कता को समझिए कि भोजन इंसानों के लिए कितनी महत्वपूर्ण है और कितना ज़रूरी है। अगर शायद महत्वता नहीं समझेगा तो आने वाला समय में मुसीबतों का सामना ही करना पड़ सकता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष किसानों की आत्महत्या। देखिए किसानों की आत्महत्या ये भारत के लिए बहुत दुखदायक परिस्थिति है, जहाँ पर किसान जो है आत्महत्या कर लेते हैं। और कारण ये बनता है कि वो अपने उपज के लिए जो भी कर्ज लेते हैं वो समय पर नहीं चुका पाते हैं, और उनका मानना होता है कि अगर वो आत्महत्या कर लेंगे तो सारे कर्ज से जो है उनको छुटकारा मिल जाएगा। और यही सोच विचार के कारण भारत में न जाने कितने किसान ने आत्महत्या कर लिया, जो सही नहीं है। कहते हैं बुरे वक्त तो आते ही हैं, और बुरे वक्त में जो कहते हैं हार जाता है वो जीवन में कामयाबी कभी भी लक्षण नहीं देख सकता। तो किसानों की आत्महत्या बहुत ही दुखदायक परिस्थिति। कहते हैं हर एक आत्महत्या के अनेक कारण होते हैं, लेकिन जब लगभग 2 लाख आत्महत्या का सवाल हो तो उससे बड़े समूह में कारण का पता लगाना आवश्यक हो जाता है। आत्महत्या कृषि की उच्च व्यवसायीकरण और बहुत उच्च किसान ऋण के क्षेत्रों में केंद्रित दिखाई देता है, यानी व्यवसायीकरण सबसे बड़ी समस्या है। खाद्य फसल उगाने की तुलना में नकदी फसल उगाने वाला किसान आत्महत्या के चपेट में ज़्यादा आता है, क्योंकि खाद्य फसल उगाने के जो है देखा जाए तो वो भोजन के रूप में होता है और इसका कम उनको जो है पैसे मिलते हैं, वही नकदी फसल उगाने वालों को अधिक कीमत मिलते हैं, और इन्हीं कारणों से जो है आत्महत्या का कारण बन जाता है। अभी भी संकट के बुनियादी अंतर्निहित कारण अछूता ही है, और कृषि निवेश में भारी गिरावट के साथ साथ देश के व्यवसायीकरण के कारण आत्महत्या काफ़ी बढ़ी है। भारत में जो व्यवसायीकरण की नीतियों को अपनाया गया है उसके कारण जो है आत्महत्या की संख्या अधिक बढ़ी है। और बढ़ते हुए जो है लागत खर्च एवं घटते कृषि आय के समय पर बैंक ऋण की वापसी आत्महत्या की समस्या और गंभीर एवं जटिल बना दिया है। करोड़ों लोगों का खाद्य फसलों से नकदी फसल की ओर जो है बदलाव का अपना ही जोखिम है, और जो है कई संसाधनों का निजीकरण भी समस्याओं को और बढ़ा दिया है। सरकार ने बहुत ही यहाँ चलाखी काम किया कि बहुत से क्षेत्रों को जो है निजीकरण कर दिया है, और जिसके कारण आम किसानों को बहुत ही मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। तो आप समझ सकते हो कि सरकार का यहाँ पर रोल किस प्रकार की है। देखा जाए तबाही 5 बड़े राज्य महाराष्ट्र आंध्र प्रदेश कर्नाटक और मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ केंद्रित है, जो कि तबाही जो है जो आत्महत्या की है देखा जाए तो उसको 5 ही क्षेत्रों को जो है केंद्रित किया गया है, महाराष्ट्र आंध्र प्रदेश कर्नाटक मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में ही केंद्रित है। 2023-2008 की अवधि के दौरान सभी खेत आत्महत्या के 2/3 मौतें इन राज्यों में ही हुई हैं, यानी देखा जाए तो यही ऐसे राज्य जहां पर जो है 2/3 मौतें इन्हीं 5 राज्यों में हुई है। कुछ प्रमुख जो है उत्तरदायी कारणों में से ऋणग्रस्तता, उपज की असफलता तथा किसानों की आर्थिक स्थिति में हर्ष है। सामाजिक स्थिति में गिरावट, स्थानीय सरकारों द्वारा उच्च दर पर कर्ज और परिवार में पुरानी बीमारी, पीने की आदत किसानों की कठिनाइयों को बढ़ा दिया है, और ये इतनी बढ़ गई है कि आने वाला समय में और भी दुखदायक परिस्थितियों का सामना किसानों को पड़ सकता है। और इवन किसानों ने इससे बचने के लिए खेतों को जो है बेच दिया है। अब समझिए खेतों को अगर इसी तरह से वो बेचते रहें और उसमें जो है घरे बनाते रहें तो एक समय आएगा जब हमारे उपज के लिए कोई भी ज़मीन बच नहीं जाएगा, तो वो समय बहुत ही कष्टदायक होगा हर एक नागरिक के लिए। इसलिए समय रहते ही समझना काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। तो इसी के साथ हमारा चैप्टर भी खत्म हो जाता है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण थी कृषि के अंतर्गत, और हमने कृषि के अंतर्गत हर एक पहलू पर विस्तार पर चर्चा किया और हर एक बात जानने की कोशिश किया। ठीक है, अगर आप त्रिपान सेंटर को दिल से हेल्प करना चाहते हो, मदद करना चाहते हो, तो एक ही प्रावधान है, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना है। ठीक है, जितना इस वीडियो को फैलाइए, जितना दूसरे बच्चों से शेयर कीजिए, उन तक पहुंचाइए, यही त्रिपान स्टडी सेंटर का अभिलाषा है। और इसके लिए कुछ नहीं करना है, यूट्यूब से लिंक को कॉपी करना है और व्हाट्सएप एड्रेस पर लगा देना है। देखिए दोस्तों, आप अगर मेरे लिए कीजिएगा तो आपके लिए भी समय समय बहुत कुछ किया जाएगा, जो आपकी विकास के लिए बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण भी रहेगा। पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में अवश्य सेव कर लीजिए, क्योंकि अगर आप वीडियो देख रहे हो उसके बाद लीव कर जाते हो और बाद में मान लीजिए मैंने कोई अच्छा सा वीडियो डाला आपके लिए महत्वपूर्ण रहा और आपके एग्जाम व्यू से भी महत्वपूर्ण रहा, क्योंकि आपको पता ही है कि मैं हमेशा ही कुछ ना कुछ वीडियो डालता ही रहता हूँ और जो काफ़ी आपके लिए महत्वपूर्ण रहता है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो नोटिफिकेशन आएगा। अगर आपके मतलब का रहेगा तो आप देखिएगा, नहीं रहेगा तो उसको लीव कर दीजिएगा।
लेकिन वो तब होगा जब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों अच्छे काम के लिए सोचने की आवश्यकता नहीं पड़ता है, और आप अभी भी सोच में पड़े हुए हो। जो रेड बटन आपको दिख रहा है सब्सक्राइब का, उसको दबाइए और तिरपान से सेंटर के साथ जुड़ जाइए।